coming from Sri Chaitanya Sarathak Bhatt, and they are delivering the session. There are two parts of this session. One is Sorry Darwin, Chemistry Never Made the Transition to Bible. And this session is going to deliver by Sri Bhakti Niskama Shanta Swami. So without taking much of your time, I'm handing over the dais to Sri Bhakti Niskama Shanta Swami. Science.org/Darwin, where many of the recent findings in modern science about understanding life and its origin is being discussed. You all understand English? Yes. So, you know about Darwin, right? Who proposed the theory of evolution. And long back, you know, there were arguments that we came from apes, monkeys, right? So Darwin's theory of evolution, it is well known in modern science. So we would like to discuss some of those points, but somebody can operate the laptop. So while I was doing my PhD in IIT Kharagpur, I met my spiritual master, Srila Bhaktiswar Damodar Goswami Maharaj, who is a spiritualist and also scientist. Please don't talk. I am repeating, if you want to talk, please go out. Please, those who are not interested, please go out. Those who are not interested, I don't want so much of crowd. But I want those who are intelligent, those who are listening. Okay? It's not some fun that you came here in the classroom and you are listening like that in your classroom. Listen silently. So, I met my spiritual master Srila Bhaktiswar Damodar Maharaj doing my PhD. There was a conference that is being held in IIT Kharagpur that is on aging and dying. We are all going towards old age. We are all going towards death. Isn't it? It's a fact. So, they wanted to discuss about the, what you can say, person who is lying on the bed, who is old, now no way useful to the society, how you can treat him? Can you consider him as just bunch of chemicals? Because according to Darwin's law or theory of abiogenesis, life is nothing but combination of chemicals. Life is nothing but combination of chemicals. So according to that theory of Darwin, you are all just chemicals. So, they were discussing if the man is on the bed, he is old, no way useful to the society, you have to spend so much of medicines, so much of energy, and he is no way useful to the society. You can do some chemical reactions with him because he is some chemical. So, give an injection to him. So,
so that he can happily die. Can you do that or not? That was the issue being discussed in that conference, and many scientists, scholars and philosophers, religionists, they all come together and discussed, and they concluded that life is beyond chemicals. Life is beyond chemicals. So, I would like to offer my humble prayers to my Divine Masters. Om Ajnana Nivaran Dasya Jnananjana Saradaya Chakshu Vimilitam Maina Tasme Sri Guru. In 2006, he passed away and he asked us to work under his scientist daughter, Darshika Bhakti Madhapuri Maharaj. He is also a well-known quantum chemist, resides in New Jersey. Under his guidance, we are doing our activities from Sri Chaitanya Saraswat Mat. We are from Sri Chaitanya Saraswat Mat, our present Acharya, the Bhakti Nirmal Acharya Goswami. Can you go to the next slide, please? So, today's topic I am going to discuss is, sorry Darwin, chemistry never made the transition to biology. So, I want to explain you the difference between chemistry and biology. So, most of you might be not knowing this. This is a fact. So, you can note down the web address where you can get the whole paper that I have compiled with the recent advancements, scienceandscientist.org/biology, where you can find the whole article where I have discussed that the limitation of modern scientific approach in understanding biological system. We study so many departments, civil engineering, production engineering, mechanical engineering, and in science there are so many streams like physics, chemistry, biology, so many subjects that are coming up in frontier in science. And also we are dealing with so many philosophical aspects and so much on arts. But none of our subjects address about our own self, what we are. Means engineering must study engineer. Without having the knowledge of engineer, engineering is useless. How this building came? This building doesn't came by mere combination of some molecules or cements or bricks or by some laws. Do you think like that? You just came by some bricks and cement and some combination of laws like that? Means there is some person who thought about this building, isn't it? The mind of the architect or mind of the designer is a vital element which none of our subjects is addressing. Is there any theory in engineering that you are studying which discuss the mind of the engineer, the mind of the architect? Is there any subject? But you think without mind any engineering exists? Without mind any design exists? So how much we are away from a real picture? How much we are away from real picture? Means you are thinking, isn't it? You think. What is the law for thinking? Without thinking, engineering will not come into existence without thinking, isn't it? So there must be thinking, there must be thinking to produce any meaningful theories. You understand? But we don't have any law. Next slide. So our director opened an institute, Bhaktivedanta Institute of Spiritual Culture and Science, just in front of Princeton University, which is world's famous university. And many big scholars and scientists contributed vastly in modern science from those top universities. So one visiting professor recently came there and he gave a lecture about theory of everything. Theory of everything means you know about four fundamental forces in modern science, right? Can anybody from you answer what are the four fundamental forces? Raise your hand. Who wants to say? What are the four fundamental forces in modern science? Anybody? Don't talk. You want to say, please raise your hands. See, there are four fundamental forces. One is gravity. Yes, yes, please. Very nice, very nice. That's what we want, not to talk. Use your brain. Understand? Try to understand. Any kid can talk and cry, do those things. But you are grown up, persons. You learn these things. So there are four fundamental forces. There is gravity, and there is electromagnetic force, there is strong force, and there is weak force. So, in short, if you can come up
with four this equation to manipulate or handle these four forces in one single equation, then that's what they call theory of everything. So the question is, can these four forces really address everything? Everything means everything. They should not exclude anything. So can these four forces include everything? If somehow gravity is a big problem, how to combine? They could get some success in combining weak force, strong force, electromagnetic force. But gravity is a continuous phenomena, and all others are in a particle mechanics. So how to combine? It's a big problem. Einstein also tried, but he failed. But if somehow or other in future, after lot of use of our brain, if somehow we can combine these four forces, can it be theory of everything? So that's why our director placed some blade of grass on that brochure. You can see that, right? And he made a statement, all the science and all the scientists in the world together cannot make a single blade of grass. All the science and all the scientists in the world together cannot make a single blade of grass. We know the equations of photosynthesis, isn't it? We are too proud of our equations. We know for equations of photosynthesis, we can use it. But can we produce one blade of grass from that? No scientist could do that. We could never could able to generate one single living cell from the combination of chemicals. It's impossible. It's impossible. On blade of grass, you will find so many living cells, and they cannot produce it. But grass is doing for cow. Every day cow is eating so much of grass, but the grass is producing so many blades of grass. But big scientists, using their all equipments, cannot produce one single blade of grass. Forget about fruits, leaves, flowers, so much of biomass being produced by so many living organisms. Every species produce their own chemicals. Next lecture. So I would like to ask you to differentiate between these three systems: biological system, chemical system, and next slide, there is a mechanical system. There is a mechanical robot. There is a robot, isn't it? So you have to discriminate between these three systems. Can anybody explain? Go to previous slide. Can anybody explain what is the difference between these three systems? Chemical system, biological system, and mechanical system. Raise your hand. Who wants to discriminate? Who is the topper in your class? Who is the topper? Who scores highest mark? You? Yourself? Can you explain? No. You cannot explain? You never studied? Yes, please. In the biology, actually our body is the mixture of all three kind of theory you have said. First of all, biology. In biology, you will find that the whole body is bio. In chemistry, that the organisms of the body, that is included in chemistry. And it's a mechanical, that our hand is moving, and that is that we can call a mechanism. What is the difference? Anybody? Yes, what do you want to say? Hindi? Can you speak in Hindi? Okay, he can speak, somebody can translate. You cannot speak Hindi? Right. Yes, right. Yes. Biological combination of living. Please don't talk. Yes. Living organism. Chemically is a combination of chemical composition. Yes. And mechanical is a combination of mechanical compounds. Yes. Very good. He made a good attempt. I appreciate that. You see, in a mechanical system like a bicycle, you have various parts. Like there is chain, there is pedal, there is stand, there are gears. So many different parts. How they are connected together? There are some external forces. There is some nuts and bolts. And they are connected together by those external forces. Like a planetary system. Two planets. They are linked together by some gravity force, isn't it? And that gravity dependent on what? Mass. It's an external equation, but it doesn't depend on the combination or the chemical composition of that planet. It doesn't talk about that. Only mass is sufficient, isn't it?
But when you come to a chemical system like sodium chloride, they are combined together, sodium and chloride are combined together by some chemical bonds. So composition plays a role, isn't it? In a mechanical system, you can separate all the parts. Handle, gear, all the parts you can separate. A mechanic can separate and you can take that bicycle, pack it bicycle, different place and again you assemble, isn't it? You can do that. In sodium chloride also, you can separate sodium and chloride, but they don't maintain their identity. They don't maintain their identity. Sodium can exhibit different property and chloride can exhibit different property. But if you take a rock, a mechanical system, it remains a rock. It becomes two rocks, isn't it? So, they maintain their identity. Parts maintain their identity in mechanical system. But in a chemical system, they are different identity when combined and they have a different identity when they are separated. But when you talk about a biological system like a cell, it contains RNA, DNA, protein, enzymes, membrane, so many parts. Like your body has so many different organs. Eye, leg, hand, everything connected together, no? If somebody gives you pain in your leg, you can feel the pain. In the head also you feel the pain, isn't it? In the hand also. What is connecting this whole body? Anybody wants to answer? Raise your hand. What is connecting your whole body? Please don't talk. You want to answer? Please raise your hand. What is connecting the whole body? Yes? You would like to say? English. In the other? Nervous system. Nervous system. Well, a man is senseless, you know, doctor gives injection, right? And he don't feel any pain. Cardiac system. Heart and mind. Connecting. Yeah. Really? Really. 100%. In a plant. Wait. Don't talk. Wait. In a plant, where is the brain and heart? In a plant. Totally body is connected with. In a plant, where is the brain and where is the heart? Can you show me? In a plant, I don't know. You don't know? Well, plant is in front of you. Every day you are eating. So many grains, so many leaves, every day you are eating. It's connected. Well connected, right? What is connecting? Bacteria? Bacteria, you also know brain, brainless bacteria, but it also well connected, whole cell is connected, right? So they call a term called sentience in biology, or cognition, or consciousness. You heard about this chetana, in Hindi they call? So biology, they call it sentience, or cognition, chetana. The symptom is, it has thinking, it has feeling, it has willing. Thinking, feeling and willing. Okay? You understand English or should I speak in Hindi to that? Hindi. So actually jo plant hota hai, plant ka bhi apna soch hota hai. Plant ka bhi apna thinking, feeling, willing hota hai, bacteria ka bhi hota hai. Theek hai? Different level mein hota hai. Jitna bhi species hai, different level mein uska thinking, feeling, willing. ठीक है, तो अभी आप जितना भी नट्स बोल्ट्स लगाओ, जितना भी इंग्लिश करो नट्स एंड बोल्ट्स, एक डेड रोबोट में आप चेतना वापस नहीं ला सकते, चेतना उसमें प्रोड्यूस नहीं कर सकते. जितना भी केमिकल रिएक्शन करो एक डेड बॉडी के ऊपर, डेड सम एमोइबा और ए मंकी और ए ह्यूमन, जितना भी आप नट्स बोल्ट्स लगाओ, जितना केमिकल रिएक्शन करो उसको जिंदा नहीं कर सकते. Why? क्योंकि चेतना का जो सोर्स है ना, मैकेनिकल सिस्टम का जो रशन बोल्ट्स है ना केमिकल गैस. ठीक है, नेक्स्ट. तो बहुत साल पहले साइंटिस्ट लोग का ये सोच था, जैसे मोर देन 150 ईयर्स पहले साइंटिस्ट लोग ये सोचता था कि जीवन जो है, मतलब केमिकल से आया, केमिस्ट्री जो है बायोलॉजी हो गया, केमिस्ट्री somehow converted into biology. ठीक है, ये आइडिया था साइंस. तो उसी टाइम से अब तक
वो जो साइंटिस्ट था ये दो सिंपल प्रश्नों का उत्तर नहीं दे पाया, मतलब जीवन के लिए मतलब मिनिमम पार्ट्स क्या चाहिए, व्हाट इज द मिनिमम नंबर ऑफ पार्ट्स, ठीक है, और कैसे वो पार्ट्स जोड़ा जाएगा, मेरे कैसे एक एमोइबा बनाओ, आप कोई भी एक मैकेनिक के पास जाएगा कैसे घड़ी बनाना है, वो आपको फॉर्मूला दे देगा, भाई ये पार्ट्स को जॉइंट करो ऐसे ऐसे जॉइंट करो तो आपका घड़ी मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी क्या क्या पार्ट्स चाहिए एमोइबा के लिए पता नहीं एक सेल के अंदर, क्योंकि वहाँ पे मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ पार्ट्स है, एवरी डे सम न्यू पार्ट्स आर कमिंग, साइंटिस्ट जो है पार्ट्स को रिड्यूस करके सोच रहा है कितना मिनिमम चाहिए, कोई कंक्लूजन नहीं है उसका, ठीक है। उसके बाद कैसे उसको जोड़ा गया इनको पता नहीं, तो ये दो चीज़ का आंसर अभी तक नहीं दिखा। नेक्स्ट, तो आपको आश्चर्य होगा सुन के कि न्यूटन, हार्वे, डेकार्ट्स, ये बड़े बड़े साइंटिस्ट लोग और फिलोसोफर, स्पेशल फिलोसोफर, ये सोचता था कि सड़ा हुआ मांस से जीवन का उत्पत्ति होता है, मांस सड़ जाता है ना उसमें से जीवन का उत्पत्ति होता है। फ्रांसिस्को री आखिरकार एक एक्सपेरिमेंट किया, उसमें से उनका सोच का परिवर्तन हुआ। तो तीन जो जार है देख रहे हैं टॉप में, उसने क्या किया, मांस का टुकड़ा रख दिया तीन जार में, रख के एक जार को खुला छोड़ दिया, दूसरा वाला को कपड़े से ढक दिया, तीसरा वाला को उसके एयरटाइट सील कर दिया। कुछ दिनों के बाद जो पहला वाला खुला था उस मांस का टुकड़े के ऊपर कुछ इंसेक्ट्स आ गया, ठीक है, और जो कपड़े से ढका हुआ था उसके ऊपर भी कुछ इंसेक्ट्स आ गए, और तीसरा वाला में कोई इंसेक्ट्स नहीं था। तो इसमें से वो कंक्लूड किया कि जीवन जो है जीवन से आता, लाइफ कम्स फ्रॉम लाइफ। तो जो मांस का जो स्मेल आता है सड़ जाने के बाद, तो कुछ इंसेक्ट होता है वो स्मेल से आता है, आके उस मांस के ऊपर बैठता है और बैठ के अंडा देता है, उस अंडे से वो इंसेक्ट आता है। तो जीवन जो है जीवन से आता है, कोई भी ऐसा प्राणी नहीं है जो बोल सकता है, जो मेरा माँ बाप है हाइड्रोजन ऑक्सीजन कार्बन ये सब बोल सकता है, कोई भी ऐसा जीव नहीं है जो बोल सके, कोई है क्या, कोई भी नहीं बोल सकता, क्योंकि हर एक जीव अपना स्पेसिस का माँ बाप से आता है। देर मस्ट बी प्री एग्जिस्टिंग लाइफ फॉर लाइफ टू कम, पहले लाइफ होना पड़ेगा, लाइफ आने के लिए। लुईस पाश्चर का नाम सुना होगा आपने, वो फेमस बायोलॉजिस्ट है, उसने एक्सपेरिमेंट किया 1864 में, उसको बोलता है स्वान नेक फ्लास्क एक्सपेरिमेंट। उसके बाद उसने एक बड़ा स्टेटमेंट दिया, लाइफ कम फ्रॉम लाइफ, उसने साइंटिफिकली प्रूव किया जीवन जीवन से आता है। उसके बाद उसने बोला नेवर विल द डॉक्ट्राइन ऑफ द स्पॉन्टेनियस जनरेशन रिकवर फ्रॉम द मोर्टल ब्लो ऑफ दिस सिंपल एक्सपेरिमेंट, कभी भी फिर से स्पॉन्टेनियस जनरेशन मतलब जड़ पदार्थ से जीवन आएगा ये इस एक्सपेरिमेंट के बाद साइंटिफिक लिटरेचर में नहीं आएगा, ये स्टेटमेंट उसने दिया, ठीक है। नेक्स्ट, उसका कुछ ही दिनों के बाद डार्विन और उसका फॉलोअर्स ये बोलने लगा ठीक है जीवन हमेशा जीवन से आता है, लेकिन पहला जीवन जो है वो केमिकल से आया, जीवन जीवन से आता है ये ठीक है, लेकिन पहला जीवन जो है केमिकल से आता है। क्यों बोला उन लोगों ने, इसलिए बोला क्योंकि जीवन अगर पहला एक जीवन है जिसे सारे जीवन आया है तब उनका सारा लॉस है वो फेल हो जाता है, जितना भी साइंस का लॉ है वो फेल हो जाता है, जितना भी रिलीजन है वो बोलता है जीवन जीवन से आता है, वो पहला जीवन है वो है भगवान है, भगवान से सारा जीवन आया है जितना भी जीवन देखता है, ठीक है। लेकिन डार्विन ने धर्म का एजुकेशन बंद करने के लिए उसने क्या कर दिया, पहला जीवन जो है केमिकल से आता है ये एजुकेशन दिया, इसलिए मॉडर्न साइंस होगा एथिस्टिक साइंस, इट बिकम्स एथिस्टिक साइंस गॉडलेस साइंस, ठीक है। तो साइंटिस्ट उस जमाने में भी डार्विन को अपोज किया कि हम तो डेली देखता है सूरज जो है पूरब से उगता है, डेली देखता है सूरज पूरब से उगता है, आप अगर बोलेगा पहला सूरज जो है पश्चिम से उगा है तो हमको दिखाना पड़ेगा, प्रमाण देना पड़ेगा, बिना प्रमाण जब नहीं मानेगा तो उनको दबा दिया गया उस टाइम, ठीक है। लेकिन वो उसका नंबर जो है बढ़ता गया और वो लोग अभी साइंटिफिक वर्ल्ड में बड़ा रेवोल्यूशन ला रहा। नेक्स्ट, अभी देखिए नया एविडेंस उन लोगों ने निकाला है, उसका नाम है
प्रिमोइडल बॉम्बार्डमेंट्स, मतलब स्पेस का जो साइंटिस्ट लोग है जो स्पेस रिसर्च करता है, उन लोगों ने स्पेस को स्टडी किया, स्टडी करके वहाँ से कुछ रेडिएशन के ऊपर उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किया, उसके बाद ये पता किया कि डार्विन को जो पूछा गया था कब ऐसा हुआ था कि केमिकल जो है जीवन हो गया, ऐसा कब हुआ था ये पूछा गया, तो उसने सम बिलियंस ऑफ ईयर्स का आंसर दे दिया, इतना बिलियन ईयर्स के पहले हुआ था, 4.2 बिलियन ईयर्स। तो साइंटिस्ट लोगों ने अभी ये पता किया कि उसका काफ़ी सालों के बाद हमारा जो धरती है वहाँ पे बड़ा बड़ा मेट्रोइड्स और ऑब्जेक्ट्स आके उसके टकराते थे, और उस प्लानेट में, हमारे प्लानेट में हीट का जनरेशन होता है, इतना हीट का जनरेशन होता है उसमें कोई भी जीवन जो है नहीं रह सकता, और डार्विन और उसको फॉलो ने ही बोला था कि ये बहुत रेयर इवेंट है और हमारा धरती में सिर्फ एक ही बार ऐसा हुआ है जब केमिस्ट्री जो है बायोलॉजी हो गया। लेकिन इस रिसर्च से ये पता चला अगर ऐसा कुछ हुआ है ऐसा चीज़ बार बार होना पड़ेगा तो ये इम्पॉसिबल है, इसीलिए बड़ा साइंटिस्ट जो है, एक बड़ा बड़ा साइंटिस्ट है उसका नाम है जेम्स कास्टिंग, उसने नेचर वर्ल्ड में फेमस जर्नल्स है नेचर साइंस, आप कभी हायर स्टडीज करोगे एमटेक पीएचडी पोस्ट पीएचडी लेवल का रिसर्च करोगे तो आपका पेपर्स को आप यू हैव टू पब्लिश पेपर्स, यू हैव टू सेंड इट टू जर्नल्स जहाँ पे रिसर्च एक्सपर्ट्स आपका पेपर का रिव्यू करते हैं और उसको एक्सेप्ट होने के बाद पब्लिश होता है पेपर्स। ठीक है, सम ऑफ यू माइट बी राइटिंग गेट एग्जाम्स आफ्टर योर एजुकेशन, सो यू मे बी गोइंग फॉर हायर स्टडीज, सो यू हैव टू पब्लिश पेपर्स। सो उस नेचर साइंस को बहुत ही रेस्पेक्ट दिया जाता है, और वही सब्जेक्ट्स जो पब्लिश आर्टिकल होता है वो आपका टेक्स्ट बुक्स में भी आता है, जो आपका प्रोफेसर लोग पढ़ाता है, आपको जो प्रोफेसर लोग पढ़ाता है टेक्स्ट जो बुक्स पढ़ाता है कहाँ से आता है, जैसे रिसर्च से आता है। हमारा इंडियन टेक्स्ट बुक्स है वो जल्दी अपडेट नहीं होता है, वो 20-25 साल जब अपडेटेड हो जाता है तब अपडेट होता है, कुछ अच्छे यूनिवर्सिटीज़ में ये रेगुलरली अपडेट होता है, तो लोग जर्नल से लेके पढ़ाता है, जैसे IIT हुआ, एम्स हुआ, बड़ा बड़ा इंस्टीट्यूट में आउटसाइड में काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ में ये सब होता है, लेकिन इंडिया का जो लोकल यूनिवर्सिटीज है और कॉलेजेस है ये मेंटालिटी नहीं है, वो अपडेटेड सब्जेक्ट्स ही पढ़ाते हैं बेसिकली। तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा जो नेचर और साइंस जो है वर्ल्ड का फेमस मैगजीन्स है और उसमें जो आर्टिकल्स पब्लिश होता है उसको वर्ल्ड में बहुत रेस्पेक्ट। तो नेचर में वो आर्टिकल जेम्स कास्टिंग ने पब्लिश किया बहुत सारा आर्टिकल, और उसमें उसने लिखा कि जो ओरिजिन ऑफ लाइफ जीवन का उत्पत्ति का जो रिसर्च फील्ड है तो उसमें बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ गया, उसका स्टेटमेंट है द फील्ड इज इन फर्मेंट। नेक्स्ट, तो अभी साइंस मैगजीन में एक आर्टिकल पब्लिश हुआ जिसमें पहला दो पैराग्राफ, ऊपर का पैराग्राफ आप खुद पढ़ सकते हो, दूसरा पैराग्राफ देखिए, डार्विन ने क्या बोला था, एक गर्म पानी मतलब वार्म लिटिल पॉन्ड, वार्म पानी के एकत्रित होके इस केमिकल के साथ पहला जीवन का उत्पत्ति हुआ। तो सेकंड पैराग्राफ ये साइंटिस्ट जो साइंस मैगजीन में पब्लिश किया है, टीचर बोलता है, सॉरी चार्ल्स, योर वार्म लिटिल पॉन्ड वाज ए ब्यूटीफुल इमेज, इट्स बीन एनश्राइंड इन इनडरेबल टेक्स्ट बुक्स एट द साइंटिफिक थ्योरी ऑफ ओरिजिन ऑफ लाइफ, बट टू हियर द प्लैनेटरी साइंटिस्ट टॉकिंग दिस डेज यू वेर डेड रॉन्ग, द वार्म लिटिल पॉन्ड नेवर एग्जिस्टेड। तो डार्विन को डायरेक्टली ये लोग चैलेंज कर रहा है वर्ल्ड का फेमस रिसर्च मैगजीन में, पहले ऐसा नहीं था, पहले लोग डरता था क्योंकि उनको रिसर्च कमेंट से बाहर कर दिया जाता था, लेकिन 21st सेंचुरी स्पेशली साइंटिस्ट लोगों का ये मेंटालिटी हो गया है, साइंटिफिक क्रिटिक ऑफ साइंस, साइंटिस्ट लोग साइंस को क्रिटिसाइज करता है, साइंटिफिक क्रिटिक ऑफ साइंस, ये है मॉडर्न साइंटिस्ट का एटीट्यूड। बट इंडियन लोग वही पुराना चीज़ को पढ़ता है, उनका चैलेंजिंग एटीट्यूड नहीं है, वो लोग कुछ अपना रोटी के लिए पढ़ता है, रोटी के लिए पढ़ता है, इंडिया का जो लोग है वो पेट के लिए पढ़ते, इसलिए सीरियस नहीं है वो लोग, वो लोग सीरियस नहीं, कैसे पास करेगा एग्जाम, कुछ जॉब मिलेगा, बस वो खुश है, एनिमल जैसा है, जानवर है ना, वो खाना ढूंढते हैं। लेकिन वेस्टर्न वर्ल्ड में ऐसा नहीं है, वेस्टर्न वर्ल्ड के लोग देयर थॉट इज वेरी डीप इन मॉडर्न साइंटिफिक अप्रोच, वो लोग बहुत डीपली सोचते हैं, एंड देयर रिसर्च इज वेरी टॉप क्लास रिसर्च, इसीलिए हमको ऐसा मेंटेलिटी डेवलप करना है। अभी जो आप एजुकेशन कर रहे हो यू डेवलप सच मेंटेलिटी अगर आपको टॉप सोसाइटी में सर्वाइव करना है, तो चले गए वाला जीवन अलग है, चलेगा ऐसा है,
बट यू हैव टू डेवलप सच मेंटालिटी, नहीं मेरे को ये एडवांस सब्जेक्ट समझना है, उस लाइन में जाना है, डार्कनेस की तरफ जाना नहीं है, लाइट की तरफ जाना है, जहाँ पे एक ग्रेट एनलाइनमेंट हो रहा है मॉडर्न साइंटिफिक वर्ल्ड में, ये बड़ा चेंज आ रहा है जिसको आपको समझना चाहिए. बट यू पीपल आर ओनली हैप्पी विथ योर लिटिल कोर्स एंड सम फूड एंड सम सैलरी, बट दैट इज नॉट ऑल. यू हैव टू अंडरस्टैंड रियलिटी इन मच डीपर सेंस. एजुकेशन इज मीन फॉर दैट टू अंडरस्टैंड. हमको हमारे बारे में समझने का जो एफर्ट है मॉडर्न साइंस में बहुत डीप लेवल में हो रहा है, ये आप समझिए. देखिए इस स्टेटमेंट के बाद अभी मॉडर्न साइंटिस्ट सोचने लगा डार्विन का जो थियरी है बहुत जल्दी रिजेक्ट होने वाला है, इसलिए वो नया आइडियाज ला रहा है, जैसे दूसरा प्लैनेट से जीवन का उत्पत्ति हुआ, इन आउटर यूनिवर्स ट्रांसप्रेमिया बोलते हैं उसको. आप अगर गूगल सर्च इंजन में जाओगे वहाँ पे सर्च करोगे व्हाट डोंट वी नो, इतना टाइप करो व्हाट डोंट वी नो, और आपको साइंस मैगजीन का स्पेशल इशू मिलेगा पहला ही. वो एक स्पेशल इशू पब्लिश हुआ 2005 में और उसका 125th बर्थडे था, 125th बर्थडे था, तो उसने 125 क्वेश्चन को पब्लिश किया जिसको साइंस को पता नहीं है. तो एक क्वेश्चन है हाउ एंड वेयर लाइफ ऑन अर्थ अरोज, कहाँ और कैसे जीवन का उत्पत्ति हुआ उसको पता नहीं, और 80% जो क्वेश्चन है जीवन का रिलेटेड है. हमको नींद क्यों चाहिए, सपना क्या है, चेतना क्या है, कितना हम मनुष्य जीवन का एक्सटेंड कर सकता है लाइफ स्पैन बाय मेडिकल रिसर्च, ऐसा 80% क्वेश्चन जो है जीवन से रिलेटेड है. ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट. अभी आपने मिलर का नाम सुना होगा, स्टैनली मिलर, जिसने कुछ एक्सपेरिमेंट किया था एक्चुअली जो प्लीज डोंट टॉक व्हाट आई एम टॉकिंग. Don't talk if anybody don't want to attend, door is open, please go out. We are telling you repeatedly, but not to disturb others, that is not a good move. Please go out if you don't want. Okay? तो जो बिलर ने जो एक्सपेरिमेंट किया उस एक्सपेरिमेंट में उसने क्या किया, कुछ शुगर एवं कुछ एमिनो एसिड का उसने प्रोड्यूस किया बाई टेकिंग सम एमोनिया एंड सम नाइट्रोजन सम अदर गैसेस. उसको लेके उसने वो मतलब बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ लाइफ बनता है उसको उसने प्रोड्यूस किया. उसके बाद उसने बहुत क्लेम करने लगा जोर से कि हम खूब जल्दी टेस्ट ट्यूब के अंदर जीवन बना के दिखाएगा. ठीक है, अभी साइंटिस्ट लोग बोलता है मिलर जो है थर्मोडायनेमिक्स नहीं समझा. थर्मोडायनेमिक्स आपने पढ़ा है? यस. सो बोलिए नेचर में जो फोर्सेस है वो गाइडेड फोर्सेस है कि अनगाइडेड फोर्सेस? अनगाइडेड. अनगाइडेड है कि गाइडेड है, क्या बोलते हैं? अनगाइडेड. लेट यू स्टैंड अप, आई वांट टू आस्क यू समथिंग. सो टेल मी व्हाई यू से नेचर फोर्सेस आर अनगाइडेड, क्यों आप बोलते हैं? बिकॉज़ देयर इज ऑलवेज रीजन टू प्रोड्यूस ऑफ फोर्स. प्रोड्यूस प्रोडक्शन ऑफ फोर्स. हां, ऑलवेज द गाइडेंस फॉर द प्रोडक्शन ऑफ फोर्स. ऑलवेज गाइडेंस नीडेड फॉर प्रोडक्शन ऑफ फोर्स. क्यों? हवा आता है तो कौन प्रोड्यूस करता है? साइंटिस्ट लोग तो बोलते हैं हवा ऐसे ही आता है. वेव्स आता है समुद्र में, वेव्स आता है हवा से, ऐसे ही आता है. हीट इज जनरेटेड बिकॉज ऑफ हॉट, एयर इज जनरेटेड बिकॉज ऑफ हीट. बिकॉज ऑफ हीट. हीट कहाँ से आता है? आप हीट करता है कहाँ से आता है? हीट सूरज से आता है. सूरज आता है, सूरज का गाइडेंस देता है क्या हीट को? इस रूम को मैंने हिट किया बाई सम 50 डिग्री सेंटीग्रेड.
do you expect this room will be heated at 50 degree forever? अभी 50 डिग्री सेंटीग्रेड मैंने इसको हीट किया, हमेशा 50 डिग्री रहेगा क्या? क्या होगा? रूम टेम्परेचर को आ जाएगा फिर से, नहीं ये रूम का जो हीट है फिर से रूम टेम्परेचर को आ जाएगा, ठीक है ना। आप अगर कोई भी विंटर सीजन में जहाँ पे ड्यू फॉर्मेशन होता है, आपका घर में कांच का अगर झरका है, विंडो है, तो वहाँ पे आप देखेंगे कुछ ड्यू ड्रॉप्स फॉर्म हो रहा है, बाहर से दिखाई दे रहा है कि सुंदर सा कोई फूल के जैसा दिख रहा है। आप क्या एक्सपेक्ट करते हो? और बड़ा हो गया, बड़ा एक आपसे सुंदर फूल बन जाएगा, क्योंकि जो ड्यू ड्रॉप उसको फॉर्म कर रहा है वो फिर से उसको डिस्ट्रॉय कर देगा, कर देगा ना। आप अगर सी बीच में गए हो गए, वहाँ पे वेव्स जो आती है तो वेव से सैंड को बहुत अच्छे से अरेंज कर दिया वेव्स, आप क्या एक्सपेक्ट करते हो फिर से वेव आके उसको एक मंदिर बना देगा, कुछ और डेटी बना देगा और कॉम्प्लेक्स होगा, फिर से वेव्स आके उसको डिस्ट्रॉय भी कर देगा, ठीक है ना। जो उसको बना रहा है उसको डिस्ट्रॉय भी कर देगा, ठीक है ना। तो इसलिए नेचर का फोर्सेस को बोलता है अनगाइडेड फोर्सेस। कोई आपको बोलेगा एक बड़ा सा टोर्नेडो बोलता है, उसको घूर्णी वात बोलता है, वो आया और एक कचरा का डब्बा में सारा चीज था जो एरोप्लेन बनाने के लिए जरूरी है और सब मिलके एक एरोप्लेन बन गया, कोई मानेगा क्या? तो फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेचर से ही आप एरोप्लेन तो उसके बाद कैमरा सब बन जाता, इसलिए डिजाइनर को और इंजीनियर को पैसा देने की क्या जरूरत है? अगर नेचर का फोर्सेस गाइडेड है तो फिर इंजीनियर को पैसा देने की जरूरत नहीं है, उसका दिमाग लगाने की कोई जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली नेचर सब कुछ प्रोड्यूस करेगा, लेकिन वो अनगाइडेड फोर्सेस है, वो कुछ प्रोड्यूस नहीं कर सकता, जो प्रोड्यूस कर रहा है वही नष्ट कर देता है, इसीलिए इंजीनियर का जरूरत है। वो प्लान वे में उसको यूज करके एक फैन, ट्यूबलाइट, एयर कंडीशनर, रेफ्रिजरेटर ये सब बनाता है, गाइडेंस देता है, गाइडेड मैकेनिज्म, ठीक है ना। तो मिलर ने क्या किया, एक इलेक्ट्रिक स्पार्क यूज करके उसने बोला कुछ एक बिजली जो चमकता है ना, बिजली चमकता है, वो बिजली से वो केमिकल सब प्रोडक्शन हुआ, इलेक्ट्रिक स्पार्क से वो केमिकल्स प्रोड्यूस हुआ और उसके जो केमिकल्स फॉर्म हो रहा था उसको अलग से एक बॉक्स में उसने कलेक्ट किया, ठीक है, अलग फ्लास्क में, क्योंकि अगर वही केमिकल अगर वो इलेक्ट्रिक स्पार्क की तरफ फिर से जाएगा उसको नष्ट कर देगा, जो बन रहा है उसको फिर से वो नष्ट कर देगा। तो अभी साइंटिस्ट लोग पूछ रहा है मिलर तो जब पहला जीवन को उत्पत्ति हुआ मिलर तो नहीं था, तो किसने वो केमिकल्स को अलग से कलेक्ट किया, नहीं तो वही बिजली उसको नष्ट कर देगा, ठीक है। तो मिलर जो है ये सिंपल थर्मोडायनेमिक्स उसको समझ में नहीं आया, समझ में आपको। नेक्स्ट, अभी नेचर में दो टाइप का मॉलिक्यूल्स मिलता है, वो है लेफ्ट हैंडेड राइट हैंडेड, ठीक है, मिरर इमेज, ठीक है, वो मॉलिक्यूल जो मिक्स होता है, लेकिन जो बायोलॉजी में जो केमिकल्स होते हैं जो आरएनए डीएनए शुगर ये सब है वो यूनिक मॉलिक्यूल्स होता है, लेफ्ट हैंडेड रहता है उसमें नहीं तो ओनली लेफ्ट हैंडेड रहता है, राइट हैंडेड ओनली और लेफ्ट हैंडेड ओनली। तो अभी ये हो गया कि कैसे ऐसे यूनिक सिलेक्शन हुआ, नेचर में तो सब मिक्स्ड है, कैसे यूनिक सिलेक्शन हुआ ये बड़ा क्वेश्चन है। नेक्स्ट, उसमें भी मिलर ने क्या किया, ऑक्सीजन का यूज नहीं किया, रिड्यूस्ड एटमोसफियर बोलता है, रिड्यूस्ड एटमोसफियर, उसने ऑक्सीजन का यूज नहीं किया, बोला पहले ऑक्सीजन नहीं था, अगर पहले ऑक्सीजन नहीं था तो ओजोन लेयर जो बोलता है वो भी नहीं था, अगर नहीं होगा तो वहाँ से क्या आएगा, अल्ट्रावायलेट रेज आएगा और सब मॉलिक्यूल्स को डैमेज कर देगा, ठीक है ना, मॉलिक्यूल सबको डैमेज कर देगा। तो ओजोन नहीं है तो अल्ट्रावायलेट रेज का प्रॉब्लम है, अगर ओजोन है तो मिलर का एक्सपेरिमेंट्स नहीं होगा, ऑक्सीजन है तो प्रॉब्लम, ऑक्सीजन नहीं है तो प्रॉब्लम। नेक्स्ट, इसीलिए मिलर ने भी माना है वी रियली डोंट नो व्हाट द अर्थ वाज लाइक 3 or 4 billion ईयर्स अगो, सो देयर आर ऑल सॉर्ट्स ऑफ थ्योरी एंड स्पेकुलेशन, द मेजर अनसर्टेनिटी कंसर्न व्हाट द एटमॉस्फेयर वाज लाइक, दिस इज ए मेजर एरिया ऑफ डिस्प्यूट, और नेशनल रिसर्च काउंसिल ऑफ स्पेस स्टडीज बोर्ड जो वर्ल्ड का फेमस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, और उसने बोला 1990 में सजेस्टेड ओरिजिन ऑफ लाइफ साइंटिस्ट शुड अंडरटेक ए री एग्जामिनेशन ऑफ बायोलॉजिकल मोनोमर सिंथेसिस अंडर प्रिमिटिव एर्थलाइक एनवायरनमेंट, मतलब उसको बोला है कि आप जीवन का उत्पत्ति का जो थ्योरी है फिर से आपको स्टडी करना पड़ेगा। नेक्स्ट, तो अभी 2010 में एक पेपर पब्लिश हुआ, तो वो मतलब एक साइंटिस्ट है
is it the time to throw out primordial soup theory? जो डार्विन जो थ्योरी है इसको फेंकने का समय आ गया क्या? ये उसका टाइटल है पेपर का, डार्विन का जो प्रिमोर्डियल सूप थ्योरी है उसको फेंकने का समय आ गया क्या, ये टाइटल है पेपर का, टाइटल है रिसर्च पेपर का, ठीक है। साइंटिस्ट लोग आजकल लड़ते नहीं है, साइंटिस्ट लोग आजकल लड़ते नहीं है, साइंस का फाउंडेशन को ही वो लोग चैलेंज कर रहा है रिसर्च में। भारत के लोग तो वो खाता है सोता है, उनको कुछ पता नहीं, ठीक है। लेकिन इन द रियल साइंटिफिक वर्ल्ड इज ए बिग चेंज इज ऑकरिंग एंड आप जो यंग जनरेशन हो इसको समझना चाहिए, देन यू कैन डू सच स्टडीज। आवर इंडिया इज नोन फॉर रिवोल्यूशनरी आइडियाज, आवर इंडिया हैज रिवोल्यूशनरी आइडियाज, बट आवर यूथ इज स्लीपिंग। यू हैव टू स्टार्ट नोइंग दिस एडवांस साइंस एंड हाउ इट इज कंफर्मिंग आवर एंशिएंट आइडियाज, देन वी कैन डू समथिंग सब्सटेंशियल। तो अभी हम लोग ये बोलता है अपडेटेड साइंस टेक्स्ट बुक्स शुड एटलीस्ट इन्फॉर्म न्यू जनरेशन अबाउट दिस नाउ आउटमोडेड रेसिपी ऑफ प्रिमोर्डियल सूप। आपने सूप खाया है, टोमेटो सूप, डिफरेंट डिफरेंट सूप मिलता है ना, तो उसको कैसे बनाना है उसका रेसिपी मिलता है ना, बना सकता है आप लोग। लेकिन साइंटिस्ट लोगों के पास ये सूप बनाने का फॉर्मूला नहीं है जिससे जीवन आया, उसका बनाने का फॉर्मूला नहीं है। नेक्स्ट, सो पॉलीमराइजेशन, पॉलीमराइजेशन पॉलीमर साइंस इंजीनियरिंग है आपका इंजीनियरिंग में नहीं है, बहुत सारे इंजीनियरिंग कॉलेज में है। तो पॉलीमर साइंस इंजीनियरिंग जो है एक प्लांट एक्सपेरिमेंट है, नेचर में लिविंग ऑर्गेनिज्म को छोड़ देने से और लेबोरेटरी प्लांट लेबोरेटरी को छोड़ देने से नेचर में आप पॉलीमर्स नहीं दिखाई देगा। पॉलीमर्स ऐसे नहीं बनता है, क्यों नहीं बनता है? क्योंकि वो एंट्रोपी प्रिंसिपल का अगेंस्ट है। एक आदमी मर गया उसका शरीर क्या होता है? उससे शरीर गलने लगता है, सड़ जाता है, सिंपल हो जाता है ना, मॉलिक्यूल सब कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल सब सिंपल हो जाता है नहीं। लेकिन आदमी जब तक जिंदा है तब वो शरीर मेंटेन रहता है नहीं। तो कभी भी आप यही नहीं देखोगे कि केमिकल्स जो है फॉस्फोरस आयरन कार्बन हाइड्रोजन ये सब चीज़ पास आके एक अच्छा सा मतलब चूहा बन गया, नहीं तो एक अमीबा बन गया, आदमी का शरीर बन गया, ऐसा होता है क्या? उल्टा होता है। लेकिन केमिकल से कोई भी इवन छोटा सा माइक्रो भी नहीं बनता, नहीं होता, क्योंकि ये एंट्रोपी प्रिंसिपल का एग्नेस्ट है। डिसऑर्डरनेस जो है वो बढ़ते जाता है, ऑर्डर नहीं आता है। ऑर्डर आने के लिए आपको प्लांट एक्सपेंड करना पड़ेगा, एक एफर्ट लाइए, मतलब यूजफुल वर्क यूज करना पड़ेगा वहाँ, ठीक है ना। तो पॉलीमराइजेशन इज ए बिग प्रॉब्लम। It is reasonable to agree with the statement proposed by the editor that we do not know neither conceptually nor experimentally how to make macromolecular sequence under primordial condition. तो पॉलीमर्स बनाना बहुत ही डिफिकल्ट है, ये मतलब बड़ा बड़ा जर्नल्स भी एक्सेप्ट कर रहा है, ऑटोमेटिक केमिकल्स पॉलीमर नहीं बना सकता। नेक्स्ट, तो अभी आरएनए वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आया, तो उन्होंने प्री आरएनए वर्ल्ड का आइडिया दिया, ठीक है। आरएनए वर्ल्ड से पहले भी एक वर्ल्ड था, उसके नाम है प्री आरएनए वर्ल्ड, और ये थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है। कंप्यूटर मॉडल्स में लोग कुछ कुछ मॉलिक्यूल जनरेट करता है, बोलता है ऐसे हुआ होगा वैसे हुआ होगा, लेकिन अभी तक उन लोगों के पास कोई कॉन्सेप्चुअल आइडिया नहीं है, मतलब केमिस्ट्री जो है उसका पता नहीं है कैसे वो आरएनए वर्ल्ड प्रोड्यूस हुआ। सपोज उनका केमिस्ट्री पता चलता है इन फ्यूचर, तब भी उनको ये पता नहीं है आरएनए वर्ल्ड ए प्री आरएनए वर्ल्ड से आरएनए वर्ल्ड कैसे प्रोड्यूस हुआ, ये प्रॉब्लम है। नेक्स्ट, आरएनए वर्ल्ड इज सफरिंग आल्सो फॉर बिग प्रॉब्लम। जैसे क्रिक का नाम सुना है, क्रिक एंड वाटसन नाम सुना है ना, क्रिक ने एक स्टेटमेंट दिया है 1993 में, एट प्रेजेंट द गैप फ्रॉम द प्रिमोर्डियल सूप टू द फर्स्ट आरएनए सिस्टम कैपेबल ऑफ नेचुरल सिलेक्शन लुक्स फॉर्मिडेबली वाइड। आरएनए वर्ल्ड के बारे में उसका स्टेटमेंट है, और ऑर्गेन बहुत बड़ा साइंटिस्ट है, लिखा है स्टेटमेंट देखो जर्नल में लिखा है, द प्रिसाइज इवेंट्स गिविंग राइज टू आरएनए वर्ल्ड रिमेन अनक्लियर, इन्वेस्टिगेटर्स हैव प्रपोज्ड मेनी हाइपोथेसिस बट द एविडेंस इन फेवर ऑफ ईच ऑफ देम इज फ्रैगमेंटरी एट बेस्ट, द फुल डिटेल्स ऑफ हाउ आरएनए वर्ल्ड और लाइफ एमर्ज मे नॉट बी रिवील्ड इन नियर फ्यूचर। नियर फ्यूचर में भी आरएनए वर्ल्ड जीवन कैसे उत्पत्ति हुआ साइंटिस्टों को पता नहीं होगा, ये उसका स्टेटमेंट है आफ्टर उसका लॉन्ग स्टडी के बाद जर्नल में लिखा उसका। नेक्स्ट, अभी जो प्रोटीन और डीएनए वर्ल्ड है ये बड़ा प्रॉब्लम है कि कौन सा मॉलिक्यूल पहले आया, आरएनए पहले आया कि डीएनए पहले आया कि प्रोटीन पहले आया। प्रोटीन चाहिए डीएनए के लिए, डीएनए चाहिए प्रोटीन के लिए,
आरएनए चाहिए डीएनए के लिए, डीएनए चाहिए आरएनए के लिए, अंडा चाहिए मुर्गी के लिए, मुर्गी चाहिए अंडा के लिए, तो कौन सा पहले आया, मुर्गी पहले आया कि अंडा पहले आया, समझे आपको? आप नहीं बता सकता है क्या मुर्गी पहले आया कि अंडा पहले आया, कोई नहीं बता सकता, ठीक है? तो जीवन जो है प्लीज डोंट का ओके बोले डीएनए डीएनए चाहिए प्रोटीन के लिए, प्रोटीन चाहिए लिए। जो प्रोड्यूस हो रहा है वो भी प्रोड्यूस कर रहा है। आपको जो मशीन देखा होगा, आप लेबोरेटरी में जो मशीन देखा होगा, लैथ मशीन है, टर्निंग मशीन है, कंप्यूटर है, लैपटॉप है, बच्चा देता है क्या? बच्चा नहीं, लैपटॉप कभी भी बच्चा नहीं देगा, नहीं तो आप बहुत धनी हो जाओगे। एक अच्छा मतलब हाई फाई लैपटॉप ले आया और बच्चा देते गया तो बहुत अच्छा धनी हो जाओगे, ठीक है? ऐसा होता नहीं है। मशीन जो कभी बच्चा नहीं देता, कोई भी एसिड बेस जो केमिकल सिस्टम है बच्चा नहीं देता है, देता है क्या? पैसे की कोई बच्चा नहीं देता नहीं, लेकिन छोटा सा माइक्रो भी बच्चा देता है, छोटा सा माइक्रो है वो भी बच्चा देता है। तो जीवन का जो सिस्टम है कम्प्लीटली अलग है, जीवन का जो सिस्टम है कम्प्लीटली अलग है, वो प्रोड्यूस करता है, वो कैसे प्रोड्यूस करता है, ठीक है ना? तो ऐसा चीज है जो प्रोड्यूस हो रहा है वो भी प्रोड्यूस कर रहा है, जो प्रोड्यूस हो रहा है वो भी प्रोड्यूस कर रहा है, ऐसा चीज है। एक सेल कहाँ से आया? उससे पहले एक सेल था नहीं। आप में से कितना लोग मानता है कि मैं शरीर हूं? हाथ उठाइए, मैं शरीर हूं, कितना लोग मानता है हाथ उठाइए? यस, आप शरीर नहीं है? नहीं है? नो व्हाट यू से टॉपर स्टैंड अप आता है।
मेडिकल साइंस बोलता है एवरी सेवन ईयर हर एक 7 सालों में आपका शरीर का सारा केमिकल जो है परिवर्तन हो जाता है। 7 साल के बाद ऐसा कुछ भी नहीं है जो पहले था, परिवर्तन हो जाता है कम्प्लीटली। ठीक है, रिन्यू योर होल बॉडी इज रिन्यू एवरी 7 ईयर्स। देन शरीर का कौन सा भाग कौन सा केमिकल का बोलोगे ये केमिकल है, जैसे नदी है, नदी बहता रहता है ना, तो कोई भी चीज़ फिक्स नहीं है। गंगा नदी के पास जाओ कि कोई भी नदी के पास जाओ वो बहता रहता है। ठीक है, तो नदी का कोई भी पोर्शन आपने पूछ सकता है ये नदी है, नदी तो कॉन्स्टेंट फ्लक्स है, दैट इज अ फ्लक्स, योर बॉडी इज ऑल्सो अ फ्लक्स, इजंट इट। कोई भी चीज़ फिक्स नहीं है उसका, इट्स ऑलवेज चेंजिंग, एनाबोलिज्म मेटाबोलिज्म कैटाबोलिज्म, यू पास स्टूल यू पास यूरिन थ्रू स्वेट, सो मेनी थिंग्स आर गोइंग आउट। आपका शरीर के बहुत सारा चीज़ चला जाता है, बहुत सारा चीज़ बनता है, एनाबोलिज्म मेटाबोलिज्म कैटाबोलिज्म। ठीक है, तो शरीर का ऐसा कौन सा भी भाग नहीं है, कोई भी केमिकल नहीं है जो आप बोल सकते हैं ये मैं हूँ। देखो आप कैसा बोलता है, 10 साल पहले मैं बच्चा था। शरीर का कौन सा भाग बोलता है कि मैं 10 साल पहले बच्चा था? अगर सारा चीज चेंज हो जा रहा है, ब्रेन से लेके बोन से लेके सब कुछ चेंज हो रहा है, तो आप कैसा बोल सकता है 10 साल पहले मैं बच्चा था? वही तो फिक्स्ड है जो चेंज को ऑब्जर्व कर रहा है। अगर सब कुछ चेंज हो रहा है तो वो चेंज को ऑब्जर्व नहीं कर सकता। कोई चीज जो फिक्स है वही बोल सकता है मैं बच्चा था। दैट्स व्हाई से आई से वी आर सेंटिएंट बीइंग, वी आर नॉट दिस बॉडी। मॉडर्न साइंस में भी ये मतलब रैशनली वी कैन नॉट कंसीव दैट यू आर द बॉडी, यू अंडरस्टैंड। जो भगवत गीता में बोला गया है देहिनो यस्मि यथा देहे ओमरम योवनम जरा, जो आत्मा जो है, आप जैसे पहले मातृ के गर्भ में आया, माँ के गर्भ में आप कैसा था, एक छोटा सा सेल था, जाइगोट बोलते हैं उसको, एक छोटा सा सेल, वो सेल डिवाइड हो गया, 2 सेल हो गया, उसमें से 4 सेल हो गया, उसमें से 8 सेल हो गया, बढ़ते बढ़ते कुछ सेल जो है आँख हो गया, कुछ किडनी हो गया, कुछ सर हो गया, कुछ मुँह हो गया, कुछ हाथ हो गया, ठीक है ना, कुछ पैर हो गया, और वो ऐसे डिजाइन है ना, वो सेल भी डेथ होता है, प्रोग्राम है, नहीं तो ये उंगली नहीं बनेगा, उंगली नहीं बनेगा, वो बीच का मर जाता है सर, तभी ये बनता है। हर एक प्राणी के अंदर जो सेल है, पहला सेल है, उसका पूरा प्रोग्राम है, जो पूरा वही स्पीसीज को बनाएगा। आदमी का जो जायगोट है वो कभी मेंढक नहीं बनाएगा, वो आदमी ही बनाएगा। जो मछली का जो जायगोट है वो मछली बनाएगा, वो कभी बंदर नहीं बनाएगा। मछली का जायगोट ऐसा प्रोग्राम है, वो मछली ही बनाएगा। एक्चुअली एक साइंटिस्ट रिसर्च कर रहा था, वो जायगोट के ऊपर रिसर्च कर रहा था, उसने क्या किया, डिवाइड हुआ तो दोनों को अलग कर दिया, 2 सेल हुआ ना, 1 सेल से 2 सेल हुआ, 1 सेल को उसको निकाल दिया, फिर से देखा वो सेल फिर से डिवाइड होकर फिर से वही मतलब फ्रॉग का सेल निकाला था, फ्रॉग ही बन गया। उसको कांच के नीचे दबा के देखा प्रेशर से क्या होता है, कांच के अंदर भी वो फ्रॉग ही बना। ठीक है, उसके इतना प्रोग्राम ने बहुत सारा केमिकल रिएक्शन भी किया, वो केमिकल रिएक्शन भी वो फ्रॉग बना। ये सब देख के मतलब दिस इज लाइक मिराकुलस एक्टिविटी व्हिच इज गोइंग ऑन इन द एम्ब्रियोलॉजिकल ग्रोथ, तो उसको देख के वो फिलोसोफर बन गया, साइंटिस्ट और फिलोसोफर बन गया। ठीक है, व्हाट इज गोइंग ऑन इन द वूम ऑफ द मदर इज मिराकल। हर एक तो कोर्स को बताया गया कि आजकल साइंटिस्ट लोगों ने स्टडी करके निकाला है कि मनुष्य का जो शरीर है 90% जो है बैक्टीरिया से बना है, 90% बैक्टीरिया से बना है। आपका शरीर के ऊपर बहुत सारा बैक्टीरिया है जो सूरज से आपको बचाता है, अगर उसको हटा दिया जाए तो आप लोग मर जाओगे। आप खाना खाता है बैक्टीरिया का, मतलब ब्रेन जो चलता है बैक्टीरिया से चलता है, बैक्टीरिया ही बैक्टीरिया है आपका शरीर में, विदाउट बैक्टीरिया यू कैन नॉट सर्वाइव। इतना सारा बैक्टीरिया है, आपको बहुत सारा फंक्शन नर्वस फंक्शन सब बैक्टीरिया से होता है, बैक्टीरिया इतना काम कर रहा है। जो एंटीबायोटिक जो यूज करता है उसको बहुत डैमेजिंग इफेक्ट है। अभी स्टैंड्स ऑफ इंडिया में आया था, आप देखे होंगे जो सोप यूज करता है ना, वॉशिंग सोप, उसमें से आपका नर्वस सिस्टम डैमेज हो जाता है, आपका जो नर्वस सिस्टम डैमेज होता है वॉशिंग सोप जो केमिकल्स है ना, एंटीबायोटिक सोप यूज करते हैं उसका नर्वस सिस्टम डैमेज हो जाता है। तो ऐसा है, तो आप पूरा डिपेंडेंट हो बहुत सारा अदर लिविंग एंटिटीज के ऊपर। नेक्स्ट, तो डार्विन का जो अंडरस्टैंडिंग था कि सेल जो है बहुत सिंपल सा चीज है, कुछ गर्म पानी है उसके अंदर कुछ केमिकल है, लेकिन अभी साइंटिस्ट लोग सेलुलर बायोलॉजी इतना एडवांस हो गया है, उसमें मॉलिक्यूलर मोटर है, आपने मोटर देखा होगा ना, एक मॉलिक्यूल भी मोटर के जैसे एक्ट करता है, बहुत वंडरफुल फंक्शन करता है सेल के अंदर, सेल भी प्रूफ रीडिंग करता है,
आप जैसे प्रूफरीडिंग करते हो ना, कुछ लिखने के बाद सेल भी प्रूफरीडिंग करता है केमिकल रिएक्शंस का, उसको भी एरर होता है, करेक्शन करता है। इतना कॉम्प्लिकेटेड है सेल, ठीक है, पूरा गाइडेड मैकेनिज्म है। पहले सोचता था डीएनए सब कुछ है, डीएनए आपको मिल गया तो लाइफ का सारा सीक्रेट मिल गया, लेकिन जो रीड ओनली सीडी देखा है ना आपने, ओनली रीड सीडी है वो सिस्टम सोचता था डीएनए। अभी उसमें से साइंटिस्ट लोग ये पता चला कि डीएनए जो है बहुत रीडेबल राइटेबल है। अगर डीएनए डैमेज हो गया है, कुछ हो गया है, तो सेल का पास इतना नॉलेज है कि वो सेल और डीएनए को करेक्ट कर सकता है, तो बहुत रीड राइट हो गया है, रीड राइट सीडी है ना, ऐसा हो गया डीएनए, तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गया है। नो लॉन्गर एनी मॉलिक्यूल, सेल के अंदर कोई मॉलिक्यूल कम नहीं पहुंच सकते हो, ये लाइफ का यूनिट है। जीवन का यूनिट क्या है? फंक्शनल सेल। जीवन का यूनिट क्या है? फंक्शनल सेल। उससे आप नीचे नहीं आ सकते हो, आरएनए डीएनए कोई भी मॉलिक्यूल को आप जीवन नहीं कर सकते। फंक्शनल सेल इज अ यूनिट ऑफ लाइफ, एंड दैट फंक्शनल सेल कहां से आता है? प्रीवियस एग्जिस्टिंग फंक्शनल सेल। पहले फंक्शनल सेल होगा, उसमें से फंक्शनल सेल आता है। नेक्स्ट, सो मेटाबॉलिज्म पहले आया कि रेप्लिकेशन पहले आया? मेटाबॉलिज्म चाहिए जीवन को जिंदा रहने के लिए, ठीक है, और रेप्लिकेशन चाहिए कंटिन्यू करने के लिए। मशीन तो रेप्लिकेट नहीं करता है, मशीन तो रिप्रोड्यूस नहीं करता है, जीवन करता है। तो क्यों, कौन सा पहले आएगा? रिप्रोडक्शन पहले आया, रेप्लिकेशन पहले आया, कि मेटाबॉलिज्म पहले आया? बहुत बड़ा साइंटिस्ट लोग डिबेट कर रहा है साइंटिफिक वर्ल्ड में, पेपर पब्लिश कर रहा है बड़ा बड़ा साइंटिस्ट रेप्लिकेशन फर्स्ट के ऊपर, और बड़ा बड़ा साइंटिस्ट मेटाबॉलिज्म फर्स्ट के ऊपर पब्लिश कर रहा है, और ये डिबेट कभी भी एंड नहीं होगा। नेक्स्ट, और जो मेम्ब्रेन, सेल का जो मेम्ब्रेन है, आपके ऊपर जो चमड़ा है, ठीक है ना, सेल के ऊपर एक मेम्ब्रेन है, वो मेम्ब्रेन कैसे आया? बहुत कॉम्प्लिकेटेड है वो मेम्ब्रेन, बहुत अच्छा अच्छा काम करता है। उसका खाना क्या है, उसका वेस्ट क्या है, मेम्ब्रेन को पता है, बहुत मतलब एक्टिविटी, गाइडेड एक्टिविटी वो मेम्ब्रेन परफॉर्म कर सकता है। साइंटिस्ट लोग बोलते हैं ऐसे मटेरियल हमारा जो वर्ल्ड है, हमारा जो यूनिवर्स है, उसमें बन ही नहीं सकता, वो बाहर से आया। अभी जो साइंटिस्ट लोग बोलते हैं अगर बाहर प्लैनेटरी सिस्टम से आया है, तब इससे अगर वो टकराएगा हमारे अर्थ से, तब वो जो हीट जनरेशन होगा उसमें से वो मटेरियल बचेगा कि नहीं, ऐसा डिबेट हो रहा है साइंटिफिक रिसर्च में। तो बहुत प्रॉब्लम है, साइंटिस्ट लोगों को पता नहीं है वो मटेरियल कैसे आया। नेक्स्ट, ये जो फोटो पब्लिश हुआ है, एक बड़ा साइंटिस्ट है, उसका नाम है प्रोफेसर डेविड गीमर, वो बायोकेमिस्ट है, और उस ये फोटो जो है 2005 साल में नेचर मैगजीन में पब्लिश हुआ। उसने बहुत बच्चों जैसा एक्सपेरिमेंट किया, लेकिन ये वर्ल्ड का टॉप रिसर्च माना जाता है, 2005 में पब्लिश हुआ। उसने क्या किया, एक गड्ढे के अंदर सेल के लिए जितना भी केमिकल चाहिए, जो भी केमिकल चाहिए सेल के लिए, सारे केमिकल ने डाला। जैसे आप बोला मैं केमिकल, तो सारे केमिकल वो गड्ढे के अंदर डाला उसने, ठीक है, और बहुत टाइम तक वेट किया, देखता हूँ केमिकल से लाइफ आता है कि नहीं। बहुत टाइम तक वेट किया, उसने बोला नो, लाइफ कैन नॉट कम फ्रॉम केमिकल्स, और ये फोटो पब्लिश हुआ नेचर 2005 साल, ठीक है। तो ये सेम क्वेश्चन इस टाइप का बहुत पहले हमारा गुरु महाराज ने मिलर को पूछा था, जिसने एक्सपेरिमेंट किया था, एक कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी में आया था, जब मेरे गुरु महाराज कुछ डॉक्टर स्टूडेंट थे वहाँ, तो उन्होंने लेक्चर के बाद पूछा, प्रोफेसर मिलर आई हैव ए क्वेश्चन फॉर यू, व्हाट इज योर क्वेश्चन, तो व्हाई आर यू वरीड अबाउट मॉलिक्यूल्स, बायो मॉलिक्यूल्स, आप मॉलिक्यूल्स के लिए इतना चिंता क्यों करते हो, मैं आपको सब मॉलिक्यूल्स दूंगा, जो केमिकल्स चाहिए सेल के लिए वो सारा मॉलिक्यूल्स मैं दूंगा, कैन यू मेक ए लाइफ लिविंग सेल यूजिंग दोज मॉलिक्यूल्स, दैट आई डोंट नो, मैं नहीं जानता हूँ, सारा केमिकल देने के बाद मैं प्रोड्यूस करूंगा कि नहीं, कर पाऊंगा कि नहीं, मैं नहीं जानता। उसके बाद सारे हंसने लगे जितने भी बैठे हुए थे, अरे आप पैसा मांग रहे हो, मैं केमिकल्स सब प्रोड्यूस करूंगा उसके बाद जीवन बनाऊंगा, आपको कोई केमिकल्स दे रहा है तब आप जीवन नहीं बना सकते हो, फिर आप केमिकल बनाने का फायदा है क्या? तो आप हमारा जो प्रेजेंट शिक्षा गुरुदेव हैं, डायरेक्टर है हमारे इंस्टीट्यूट का, उन्होंने बहुत सिंपल कर दिया क्वेश्चन को, एक पिन को पकड़ के आपने क्या किया, आप एक लिविंग सेल के ऊपर मारा तो सारा केमिकल्स निकल जाता है। अब 100,000 साल वेट करो तो वैसे जीवित होगा क्या? टाइम कोई पीरियड नहीं है, केमिकल से जीवन आएगा कि नहीं, यही प्रश्न। नेक्स्ट, तो बायोलॉजी जो सोच रहा था लोग कि फिजिक्स और केमिस्ट्री का कॉम्बिनेशन है, लेकिन 21st century बायोलॉजी ऑर्गेनिज्म को सेंटियल सिस्टम देखता है, कॉग्निटिव सिस्टम। नेक्स्ट, अभी देखिए आप मैकेनिक्स पढ़ा है, कोई भी ऑब्जेक्ट को पकड़ के आप अगर फेंकेगा कोई एंगल में विद सम फोर्स,
तो एक पत्थर कहाँ गिरेगा आप स्टडी कर सकते हैं ना, जान सकते हैं ना कौन सा लॉ है? हाँ ग्रेविटी। यू नो अबाउट प्रोजेक्टाइल मोशन? यस यू नो, यू नो अबाउट प्रोजेक्टाइल मोशन राइट? न्यूटन का सेकंड लॉ क्या है? कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम नहीं, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम आप अगर लगाएगा ठीक है, एक पत्थर को फेंका ठीक है, तो कहाँ गिरेगा आप जान सकता है? जान सकते हैं ना? हाँ देखो सेटेलाइट, सेटेलाइट को इसरो फेंक रहा है, इसरो को पता है कहाँ सेटेलाइट जा रहा है 5 सेकंड के बाद, पता है ना? एक्स कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट, जेड कोऑर्डिनेट तो पता देगा, लेकिन आप एक पंछी को छोड़ दिया तो पंछी कहाँ जाएगा 5 सेकंड के बाद? लगा सकते हो पता नहीं लगा सकते क्यों? इट इज ऑल माइंड। क्या? इट इज ऑल माइंड। माइंड है, कौन सा केमिकल से बना है माइंड? माइंड कौन सा केमिकल से बना है बोले? आप तो केमिकल से बने हो ना ठीक है, पंछी पंछी केमिकल से नहीं बना, आप केमिकल से बने हो, वो पंछी के पास माइंड है, कौन सा केमिकल से बना है वो माइंड? हां आई डोंट नो। यू डोंट नो देन Why are you saying you are chemical? It's your faith. It's your faith. Vishwas hai aapka? So you study, you become scientific person. You should have scientific mind. Okay, sit. So, वो जो पंछी है, वो भी decide करता है, मेरे को दाएं जाना है कि बाएं जाना है. ठीक है ना? जैसे आपका टपर टपर हम कोई भी लॉ लगाएगा, ठीक है? बता सकते हैं कि वो रोएगा कि हंसेगा? तो दाएं घूमेगा कि बाएं घूमेगा? कोई भी लोग बता सकते हैं कितना परसेंट मार्क रखेगा वो नेक्स्ट सेमेस्टर में टॉपर होगा कि नहीं? बता सकता है क्या? कोई भी लोग नहीं बता सकता, उसका सोच क्या है, वो क्या सोच रहा है टेबल के ऊपर बैठ के, कोई भी लोग बता सकता है क्या? ऐसा लॉ है कोई भी? उसका जो दोस्ती हुआ है, कितना दोस्त है आपके? कितना हो? 100, 200, 300, 400? ओके वेट, 300-400 फ्रेंड्स। तो कोई भी इक्वेशन आप बताओ तो बता सकता है कितना परसेंट आपका फ्रेंडशिप है उनमें, 5%, 2%, 0%, 1% बता सकता है? हाँ आपको कितना गुस्सा आता है, कितना किलो का गुस्सा आता है, कैसे मापोगे, कैसे मापोगे? आपको कितना आनंद आया, कितना कितना आपको खुशी लगा, कैसे मापोगे, स्केल से मापोगे? क्या यूनिट है आप सब, ये सब चीज है कि नहीं? ये सब यूनिट है ना, थिंकिंग है, फीलिंग है, मदरहुड है, फादरहुड है ना, गुस्सा है, दया है, ये सब चीजों को कौन सा यूनिट से आप मापोगे? हां बोल दे सारे इमोशंस। सो हाउ कैन यू मेजर दैट, व्हिच इक्वेशन डील्स विद दैट? यू कैनॉट मेजर, यू cannot explain in terms of chemistry. Chemicals के माध्यम में आप ये सब, please don't talk. Chemicals के माध्यम में ये सब चीज़ आप बता नहीं सकते। By force you cannot explain. By forces you cannot explain. But these things are there. Every life exhibits that. वो जो tortoise है, marble है, दोनों fixed है। Newton का first law inertia है। कोई भी external force नहीं लगेगा तो marble नहीं move करेगा। लेकिन वो tortoise बोलेगा मैं बहुत थक गया हूँ बैठे बैठे, मैं आप चलते चलने लगता हूँ। तो जब वो कब चलेगा कोई भी इक्वेशन नहीं बन सकता। जो ऑर्डिनरी केमिस्ट्री है, जो अंडे के अंदर एक लिक्विड था, उस लिक्विड होमोजेनस लिक्विड को ये पता है उसको बढ़ के आँख बनना है, उस पार्ट को पैर बनना है, उसको प्रिसाइसली पता है। टाइम और स्पेस इज सो इम्पोर्टेंट इन बायोलॉजिकल एक्टिविटी। केमिस्ट्री में सिर्फ रिएक्शन होता है, देयर इज नो व्हाट यू कैन से कंसीडरेशन ऑफ टाइम एंड स्पेस। What about hybrid animals? Hybrid animals? Certainly animals is like tiger. Tiger and liger. So we can change its all the system of cells. What do you want to change? You know about grape? No. Grape and apple. Then combined and formed one and one fruit. Grape. So we can change the chemical composition then. What you can change? Can you produce one fruit from an insect? No. Half insect, half fruit. You can produce? But you only produce from fruits. You can so produce some flowers from flowers.
but you cannot produce half fruit and half insect. You cannot produce. There is some problem. You understand? Because the chemical composition in that would be same. That how can we can produce That's what I'm saying. Same life, even some reproduction is possible in the same group. Like Chinese, Indian. These are all different varieties. You understand? You can have some combination in there. But when you talk about insect and fruit, when you talk about amoeba and humans or some other things, you cannot do such things. Animals, plants, you cannot do. You understand? Same kind, you can do up to the extent wo species adapt kar sakta. Aur usme bhi jo females aata hai, usi ka nature ka aata hai. Jo female hota hai, usi ka nature ka type fruit banta hai, ya flower banta hai. Theek hai? So, all you are not producing from chemicals. Hydrogen se to nahi produce kiya aapne. Hydrogen, oxygen mila ke koi species banaya kya aapne? You produce from a living source. So life is coming from life and same kind is producing same kind. That's all. Come here. Next. तो ये जो बॉटम अप एंड टॉप डाउन अप्रोच वाला जो मेथड है आप उसको तोड़ तोड़ के छोटा छोटा आटम्स मॉलिक्यूल्स करोगे और उसका डिटेल्स पता करोगे नहीं तो छोटा छोटा चीज को ज्वाइंट करके जो बड़ा चीज बनाना है वो मेथड टॉप डाउन बॉटम अप अप्रोच इज नॉट एप्लीकेबल टू बायोलॉजिकल सिस्टम इट इज एप्लीकेबल टू ओनली मैकेनिकल एंड केमिकल सिस्टम बायोलॉजिकल जो सिस्टम है उसमें कुछ कंसिस्टेंसी आप ऑब्जर्व कर सकते हैं हर एक टाइम आप अगर ताली मारोगे तो पास में कुछ पंछी बैठे हुए उड़ के चला जाएगा ना लेकिन बायोलॉजी को पूछोगे कौन सा केमिकल रिएक्शन हुआ भैया तो पंछी क्यों उड़ गया वो नहीं बोल सकते समझे तो बायोलॉजी कैन नॉट बी एक्सप्लेन इन टर्म्स ऑफ टॉप डाउन एंड बॉटम अप मॉलिक्यूलर अप्रोच फेल ग्रेटली टू एक्सप्लेन द कॉम्प्लेक्स सिस्टम मींस बर्ड का अपना फीलिंग्स है कोई भी बर्ड है पैरट है डॉग है हेन है तो उसका अपना अपना नेचर है मॉलिक्यूल से वो नेचर आप प्रोड्यूस नहीं कर सकते समझे आपको टॉयज प्रोड्यूस कर सकते यू कैन प्रोड्यूस सम टॉय बट यू कैन नॉट प्रोड्यूस दैट थिंकिंग फीलिंग एंड मीनिंग और कॉग्निशन और कॉन्शियसनेस वो नहीं कर सकते यही चीज नेक्स्ट तो सेंट्रल डॉग्मा ग्रेटली फेल हो गया कि एक लाइफ को एक सिंगल मॉलिक्यूल डीएनए या आरएनए में आप रिप्रेजेंट करोगे तो लोग सोचता था इंफॉर्मेशन जो है लीनियरली जा रहा है डीएनए से प्रोटीन प्रोटीन की तरफ प्रोटीन से कभी भी डीएनए के लिए इंफॉर्मेशन नहीं आएगा मैंने अभी बोला डीएनए अगर डैमेज हो जाता है साइंटिस्ट लोग पता किया है डीएनए डीएनए को सेल रिपेयर कर सकता है सो बोथ वे हो गया डीएनए भी इंफॉर्मेशन देता है सेल का जो मेम्ब्रेन है अदर एलिमेंट से वो भी इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करता है तो होल सेल इज इंपॉर्टेंट नेक्स्ट ये जो बैक्टीरिया आप देख रहे हो बैक्टीरिया कॉलोनी को उसने स्टडी किया आप जैसे कॉलोनी में रहते हो ना डिफरेंट कॉलोनी है बैक्टीरिया भी कॉलोनी में रहता है बैक्टीरिया क्या करता है वो सिर्फ कॉम्पीट नहीं करता है वो कोऑपरेट करता है आपसे कंपटीशन करते हो ना मैं अच्छा माल रखूंगा कि नहीं रखूंगा कंपटीशन होता है लेकिन बैक्टीरिया में कोऑपरेशन भी होता है वो क्या कोऑपरेशन होता है अगर थोड़ा सा खाना देगा तो ऐसे वो खाएगा कॉलोनी का सब जितना भी है बैक्टीरिया सबको खाना मिलेगा ज़्यादा खाना देगा तो ऐसे खाएगा पूरा खाना को कंज्यूम कर देगा और वो कॉलोनी के लिए सिंगल बैक्टीरिया सेक्रीफाइस करता है सेक्रीफाइस भी करता है ऐसा है और मिस्टेक से वो लर्न करता है आपको एक दोस्त अगर मिस्टेक किया फिर सीख जाता है ये सब को बोलते हैं इंटेलिजेंट एक्टिविटी सेंटेंट एक्टिविटी एक पेपर पब्लिश हुआ उसका टाइटल है बैक्टीरिया आर स्मॉल बट नॉट स्टूपिड पहले क्रिश्चियनिटी में ये सोचा जाता था कि ओनली ह्यूमन इज कॉन्शियस बिकॉज इट हैज एडवांस ब्रेन लेकिन अभी साइंस ने ये पता किया है बैक्टीरिया ब्रेनलेस बैक्टीरिया इज ऑल्सो कॉन्शियस पहले साइंस भी सोचता था लेकिन अभी वो जो इंडियन साइंटिस्ट है उसने ये प्रूव किया प्लांट भी कॉन्शियस है प्लांट इज ऑल्सो कॉन्शियस सो ब्रेनलेस बैक्टीरिया इज ऑल्सो कॉन्शियस यू डोंट नीड ब्रेन फॉर कॉन्शियसनेस टू एग्जिस्ट ठीक है सो कॉन्शियसनेस इज वेरी एसेंशियल टू स्टडी एनी बायोलॉजिकल सिस्टम नेक्स्ट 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 तो ये आत्मा आत्मा और जो सोल ये जो आइडिया है Please don't talk. Why are you talking? Yes, yes, please. Yourself. Yes, yes. Come here, come here. Come here.
Just please tell what you wanted to say or just. Please, you wanted to say something. Why are you talking? Say something. What do you want to say? What you understood from today's presentation? What is written there? Can you read it? And then? Soul. Do you know anything about that? Atma is a presence of the body. Atma is? Presence in our body? In our body. Okay. What it made up of? आत्मा क्या चीज से बना है? मलकुर से बना है? कोई पदार्थ नहीं है, ठीक है? आत्मा होने का क्या सिम्टम है? आत्मा है, कैसे प्रमाण करोगे? जिंदा है, करेक्ट। आत्मा है, कैसे पता करोगे? जिंदा है। जिंदा होने का क्या सिम्टम है? ये देखो जिंदा नहीं है, ये टेबल, ये टेबल जिंदा नहीं है। प्लीज यू कम, यस यू कम। ठीक है, ऐसा ही जब
उसका मौत होता है, उसके बाद उसको नया शरीर प्राप्त होता है उसका चेतना के हिसाब से। कभी भी एक शरीर जो है, जो कुत्ते का शरीर है वो एक गाय का शरीर में परिवर्तन नहीं हो जाता, लेकिन कुत्ता अगर मर जाता है, अगर उसका गाय का चेतना है, उसका आत्मा का डेवलप किया, तो गाय का शरीर प्राप्त होता है उसको। मरने के टाइम जो चेतना होता है उसी टाइप का शरीर प्राप्त, मनुष्य का शरीर है लेकिन उसका चेतना चूहा वाला हो गया तो चूहे का शरीर प्राप्त होगा। ये सब्जेक्टिव इवोल्यूशन ऑफ कॉन्शियसनेस। नेक्स्ट स्लाइड। नेक्स्ट, ये जो किताब है हमारा सब्जेक्टिव इवोल्यूशन ऑफ कॉन्शियसनेस, इसमें वो एक्सप्लेन किया गया है, जो वेस्टर्न फिलोसोफर है हेगल, उसका जो सिद्धांत है, जो फिलोसफी है हमारा वेदांत सिद्धांत के साथ सेम है, तो उसके ऊपर ये किताब एक्सप्लेन किया गया। डार्विन थ्योरी को चैलेंज करता है। हमारा जो फाउंडर आचार्य हैं चलो भक्ति रक्षक श्रीधर देव गोस्वामी महाराज, उन्होंने किताब लिखा है। इसमें अभी साइंटिस्ट लोगों ने ये पता किया है कि बायोलॉजी हम बिना चेतना का अध्ययन नहीं कर सकते। पहले बोलते चेतना नहीं है, चेतना नहीं है यही बोलता था, लेकिन आप फिर से उन लोगों ने चेतना को रिड्यूस किया और इतना सालों में उसने सिर्फ ये डेवलप किया है कि मॉलिक्यूल्स मॉलिक्यूल्स मॉलिक्यूल्स, लेकिन अभी उन्होंने एक्सेप्ट किया है बायोलॉजी में चेतना है। तो अभी एक बायोलॉजिस्ट ने पेपर लिखा है, साइंटिफिक पेपर, उसने बोला है इतना सालों में हमने सिर्फ केमिस्ट्री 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 करके कुछ भी ऐसा सिस्टम डेवलप नहीं किया जो अभी जो रिसेंट फाइंडिंग है कॉग्निशन और कॉन्शियसनेस उसको एक्सप्लेन करे। मॉलिक्यूल्स में और एक्सटर्नल जो फोर्सेस है उसमें हम ये चेतना का एक्सप्लेन नहीं कर सकते, इसलिए वो नया नया टॉपिक्स निकल रहा है बायोलॉजी में अभी, सिस्टम्स बायोलॉजी बायो इन्फॉर्मेटिक्स और नया नया सब्जेक्ट निकल रहा है, लेकिन अभी भी ये सब चीज़ जो है चेतना का एड्रेस नहीं कर पा रहा है। नेक्स्ट, तो हमारा दो मेन सिद्धांत है जो वेदांत बोलता है और मॉडर्न साइंस ने कन्फर्म किया है, लाइफ कम्स फ्रॉम लाइफ एंड मैटर कम्स फ्रॉम लाइफ। जीवन जीवन से आता है और केमिकल्स भी जीवन से आता है। आप जिंदा है इसलिए आपका नाखून बढ़ रहा है, आपका जो हेयर जो बढ़ रहा है, हर एक स्पेसीज अपना केमिकल्स प्रोड्यूस करता है, बहुत बायोमास प्रोड्यूस हो रहा है दुनिया। नेक्स्ट, तो हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन का नाम है श्री चैतन्य सारस्वत मठ, ये वर्ल्ड वाइड 150 सेंटर है, तुर्की में, जापान में, चाइना में, अभी रिसेंटली जर्मनी में ओपन हुआ, हम लोग गए थे वहाँ पे। ठीक है, तो हम पूरा वर्ल्ड का डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट लोगों को स्कॉलर्स लोगों को ट्रेनिंग देते हैं। अब वर्ल्ड वाइड में भी एक बड़ा रिवोल्यूशन चल रहा है, बड़ा बड़ा यूनिवर्सिटीज, बर्कली, उसके बाद कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी, उसके बाद कैम्ब्रिज, सब बड़ा बड़ा यूनिवर्सिटीज सब ये डिपार्टमेंट ओपन कर रहा है हारमोनी ऑफ साइंस एंड रिलीजन। ये बड़ा मूवमेंट चल रहा है, इंडिया में लैकिंग है, इंडिया पीछे है, इंडिया बहुत पीछे है। अभी वेस्टर्न वर्ल्ड में हर एक मेडिकल साइंस डिपार्टमेंट में एक डिपार्टमेंट ऑफ रिलीजन ओपन किया है। वेस्टर्न वर्ल्ड में क्या होता है, कोई भी पेशेंट कभी भी डिफिकल्ट केस आता है उसको, टर्मिनल केसेस बहुत सिक हो गया, डॉक्टर को बोलता है डॉक्टर मेरे साथ आप प्रे करो, दोनों डॉक्टर पेशेंट मिलकर प्रे करता है। इसलिए एनसाइक्लोपीडिया ऑफ मेडिसिन बोल के जर्नल है, उसमें ये निकाला है कि एवरी डॉक्टर मस्ट एड्रेस पेशेंट्स रिलीजियस नीड। इसलिए डॉक्टर को हर एक रिलीजन के बारे में पता होना चाहिए अगर पेशेंट को ठीक से एड्रेस करें, इसलिए डॉक्टर को रिलीजन पढ़ाया जाता है डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन वेस्टर्न वर्ल्ड में। अभी माइंड बॉडी प्रॉब्लम नो लॉन्गर यू कैन अवॉइड। अभी हम रिसेंटली एम्स गए थे, एम्स के डिपार्टमेंट का जो हेड है वो है डिपार्टमेंट ऑफ लेबोरेटरी मेडिसिन प्रोफेसर ए के उपाध्याय, उन्होंने बोला कि आई कैनॉट लुक एट माई पेशेंट्स एज ए बंच ऑफ केमिकल्स। हम मेरे पेशेंट को एक केमिकल के जैसे नहीं देख सकता, इज ए सेंटिएंट बीइंग, तो जीवित वस्तु है, वो कोई केमिकल्स नहीं है। हम उसको कोई भी इंजेक्शन, उसको मारना, उसको कष्ट देना, जैसे क्लोनिंग ऑफ एनिमल्स, एनिमल को क्लोन करता है तो वो बहुत ही उसका प्रॉब्लम होता है, उसका किडनी खराब हो जाता है, कोई मतलब जान के टाइम मर जाता है, कोई जान होने के बाद कुछ ही दिनों में मर जाता है, उसका सिर्फ दूध ज़्यादा निकलता है लेकिन कुछ ही दिनों में उसका मौत हो जाता है। तो ये बड़ा एथिकल इशू है, वेस्टर्न वर्ल्ड में रिजेक्ट करते हैं क्लोनिंग, बिकॉम्स इट ब्रिंग्स रिएक्शनरी यू नो एविडेंस दैट इट इज ए रिएक्शनरी प्रोसेस और उसमें बहुत सारा डिजीज बढ़ जाता है। ठीक है, हम किसी और को तकलीफ देते हैं तो उससे तकलीफ हमको भी आता है। ठीक है, ऐसा सिस्टम निकला है, तो यूकी और बड़ा बड़ा कंट्री जो है क्लोनी एनिमल क्लोनी को बैन करते हैं, एनिमल क्लोनी को बैन करते हैं ये सब प्रॉब्लम। तो यू कैनॉट ट्रीट एनी मोर यू स्टडी दिस सब्जेक्ट्स, मतलब ये कौन साइंटिफिक ये बोल सकता है, अभी साइंस इज वेरी मच इंटू दिस सब्जेक्ट्स। नेक्स्ट, ये जो किताब निकाला है जेम्स शैपिरो ने, उसका नाम है
evolution, a view from 21st century. Barbara McClintock, the Nobel Prize winner है, उसका recent line में ये scientist James Shapiro, बहुत world renowned है, वो बहुत paper publish किया है Nature और Science में, उसने किताब लिखा है Evolution, a view from 21st century. उसमें वो बोलता है, उसने ये article लिखा है Bacteria small but not stupid. Abstract नहीं लिखता है, smallest cells are cognitive entities. Guided mechanism, very, what you can say, controlled activities that are going on in the cell. Cell जो है, random activities नहीं हो रहा है, cell control करता है activities. Non-control chemical reactions नहीं है, तो उसके ऊपर बहुत detailed explanation है, हमारा जो दोस्त है वो आज बोलेगा आपको उसके ऊपर. Next, ये हमारा center है, श्री चैतन्य सरस्वत मठ, और मतलब नवदीप धाम में है कलकत्ता के पास, नाइन आइलैंड ऑन द बैंक ऑफ गैंजेस, जहाँ पे भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु का एक्सपीरियंस हुआ है. हम वहाँ पे बहुत सारा ऐसा टॉपिक्स डिस्कस करता है, फ्री एजुकेशन देता है, क्योंकि फ्री एजुकेशन वी डोंट चार्ज लैक्स ऑफ रुपीज दैट यू कीप इन योर इंजीनियरिंग कॉलेजेस और अदर कॉलेजेस. वी डोंट चार्ज एनी टाइम, यू कैन कम जस्ट कॉन्टेक्ट अस. नेक्स्ट स्लाइड कैन यू गो, कैन यू गो टू नेक्स्ट स्लाइड. ये मेरा फ़ोन नंबर है और ईमेल एड्रेस है, आप नोट कर सकता है. कभी भी आपको फ्री टाइम मिले, आपको छुट्टी मिले, आप आ सकता है. प्लीज़ डोंट टॉक, आप आ सकता है और आप स्टडी कर सकता है. हमारा बहुत सारा वहाँ पे डॉक्टर्स, इंजीनियर्स वेस्टर्न वर्ल्ड का भी है, आप उनके साथ ये स्टडी कर सकता है कुछ दिन के लिए, और ये सीखो और दूसरों को भी सिखाओ. थैंक यू वेरी मच. Please don't talk. Please. ये जो आपने कहा सब वो ऐसा है कि अगर कोई अंध एग्जाम्पल से मैं कहना जो अंध से अगर आप जन्मजात अंध है, अगर बॉस कोई सवाल करे, सवाल अगर उसको हो मन में कि प्रकाश है या नहीं, तो उसका जवाब कभी नहीं मिल सकता उसे. प्रकाश है, हम जानते हैं कि प्रकाश है, तो उसके पास वो आइस नहीं है जो देख सके कि प्रकाश नहीं है, बट वी नो प्रकाश छे. तो व्हाट वी आर सी इट इज ओनली ट्री, एंड जो छड़े हैं ट्री की वो जमीन के अंदर है, वो हमें नहीं दिखती. और हम पेड़ को ही देखते, अगर हम पेड़ को काट डालें तो फिर से पेड़ उगाएगा, और हम सोचेंगे कि ये कैसे हुआ, तो ये तो जवाब नहीं मिल सकता, क्योंकि हम छड़ों को नहीं देख सकते थे, हम डिसाइड नहीं कर सके कैसे हो सकता है. सो व्हेन मैन मेड द मशीन टू सी दैट थिंग एंड आई गेट आइस, बड़े-बड़े आइस जुदी जुदी ले, एना माटे आइस जे जोइए कि तुम्हारे कई प्रैक्टिकल करो हो, એના માટે જે સાધન જોઈએ એના એ પ્રેક્ટિકલ માટે આઈસ કહી શકીએ એમ. એટલે એ જે આઈસ જે જોઈએ એ બેન મેન ક્રિએટ કરી શકે, મશીન એવું બનાવી શકે. માણસ નહીં, મેન મેડ ધ મશીન. મેન વેન મેડ ધ મશીન ધેટ ધીઝ થિંગ્સ, मैंने जो कहा वो पेड़ की जड़ें हमें नहीं दिखती, पर अगर हम खोद कर काम किसी कर ऐसे हम आइस बना ले, हमें आंखें जो देख सके कि यहाँ जड़ें हैं और इसलिए ये सब होता है, तो मशीन ऐसा बने ये सब कैसे होता है, तो हम जब तब हम जान सकेंगे. तो आप क्या करना कहना चाहते हैं? सो वी आर द ब्लाइंड, वी आर ब्लाइंड एंड वी आर वी हैव द क्वेश्चन दैट देयर इज अ लाइट और नॉट. तो वो बोल रहे हैं हमारा आंखें नहीं है इसीलिए हम चीज़ों को ठीक से नहीं देख पा रहे. इज करेक्ट, इज करेक्ट. एक्चुअली आपको कोई पूछेगा कि शुगर क्या है, चीनी क्या है, क्या बोलेगा भैया? क्या है चीनी, क्या है बट इज शुगर. सो मच ऑफ एजुकेशन टू टेल दिस राइट. Chemical. It's only telling chemicals. A devotee of chemicals. Or yeah.
क्यूबिकल है, हार्ड है, ये सब आपका फीलिंग है सुगर के तरफ, है ना। लेकिन वो सब फीलिंग को वो एकत्रित करोगे, मीठा और जो क्रिस्टल हार्ड ये सब चीज़ एकत्रित करके आप चीनी बना सकते हो। हाँ, ये सफ़ेद रंग, ये क्रिस्टल और जो हार्डनेस, ये सब को मिला के कोई चीनी बना सकता है क्या? लेकिन शुगर जो है जो अलग चीज़ है। आप क्या हो? आप देख रहे हो केमिकल्स, उन्होंने जैसे बोला आप जो यू आर नॉट डाइविंग डीप इन टू द रियलिटी, यू आर नॉट डाइविंग डीप इन टू द रियलिटी। रियलिटी वेरी डीप, बट यू आर मेकिंग योर ऑब्जर्वेशन बेस्ड ऑन योर सेंसेस। आपका जैसे सोच है, आप अगर सोच का क्या रंग है कोई नहीं दिखा सकता, सोच का क्या साउंड है कैसा साउंड आता है कोई नहीं बोल सकता, उसका क्या स्मेल है कोई नहीं बोल सकता, उसको कोई भी इंद्रियों से देख नहीं सकता है, जज नहीं कर सकता, लेकिन सोच है। ऐसे ही यस रियलिटी है, सत्य है।
उसमें तरह तरह के वस्तुएं देखते हैं, तो मेनली हम दो प्रकार की वस्तु देखते हैं, एक जीवित और दूसरा निर्जीवित वस्तु। तो साइंस का क्या रोल है इसमें, विज्ञान का क्या रोल है इसमें, चीज़ों को तत्वों का समझना है ना, उनका तत्व क्या है इसके बारे में जिज्ञासा करना विज्ञान का काम। तो एक है जिज्ञासा, दूसरा उसका समाधान, दो चीज़ें। तो हजार हजार सालों से अंततः जो पिछले 2000 साल है उनको देखते हैं कि विज्ञान और धर्म में कोई भेद नहीं था, कोई झगड़ा नहीं था। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि डार्विन के आने के बाद और कुछ केमिस्ट्री डेवलप होने के बाद हम लोगों ने तो पुराना जो कल्चर छोड़ दिया था, हमको लगा कि हम विज्ञान से ही सारे समाधान प्राप्त कर सकते हैं। तो पहला प्रश्न ये है कि विज्ञान की परिभाषा क्या है, विज्ञान का फर्स्ट स्टेप क्या है, यूरो डेफिनेशन ऑफ साइंस, फर्स्ट स्टेप इज ऑब्जर्वेशन है ना, यू हैव टू ऑब्जर्व क्या क्या है, मतलब व्हाट यू वांट टू स्टडी, फर्स्ट थिंग इज दिस। तो अगर जीवन के बारे में आपको पढ़ना है तो सेकेंड स्टेप क्या होगा, जीवन कैसे चलता है, हाइपोथेसिस होना चाहिए है ना, साइंस में कुछ हाइपोथेसिस दी है इसके लिए, फिर हाइपोथेसिस सही है कि गलत है उसको टेस्ट करने के लिए एक्सपेरिमेंट्स चाहिए, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हुए। लेकिन जब तक एक्सपेरिमेंट्स हाइपोथेसिस को कन्फर्म नहीं करते हैं तो क्या आप कह सकते हैं आपको साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग मिला है कि नहीं मिला है, समझ आ रहा है प्रश्न। जब तक तुम्हारे एक्सपेरिमेंट्स साइंस के एक्सपेरिमेंट को डिपेंड करता है ना, एविडेंस के प्रमाण को डिपेंड करता है साइंस, तो जब तक तुम्हारा थ्योरी प्रमाणित नहीं होता है तब तक तुम ये नहीं कह सकते हो कि हम लोगों की समझ में आ गया है। तो जीवन के बारे में कौन कौन से तथ्य समझ में नहीं आए, पहला तथ्य ये है कि जीवन का लॉजिक क्या है, ये सेल कैसे काम कर रहा है, शरीर कैसे काम कर रहा है, यह तो नहीं। दूसरा तत्व ये है कि उसका ऑरिजिन कैसे हुआ, कहाँ से आया, ऑरिजिन के बारे में बहुत सारा डिस्कशन नहीं किया है उन्होंने, और कुछ और तत्व को डिस्कस किया है जैसे एक पंछी में और एक रोबोट में क्या फर्क है, पंछी में और एक मिसाइल में क्या फर्क है, कुछ पॉइंट्स किए गए। तो मैं यहाँ पर कुछ छोटे मोटे टॉपिक्स आपको बताता हूँ ब्रीफली, जो कि एकदम अत्यंत आधुनिक विज्ञान बायोलॉजी के ऊपर आधारित होते हैं। तो क्योंकि साइंटिस्ट लोगों को 200 साल से समझ में नहीं आ रहा था कि जीवन विज्ञान का फाउंडेशन क्या है, तो उन्होंने ऐसा बोला कि पहला जो लाइफ था वो किस तरह से किसी चांस कॉम्बिनेशन से आ गया, एक्सीडेंट, लाइफ वॉज एन एक्सीडेंट ऑफ मॉलिक्यूलर रैंडम मॉलिक्यूलर फोर्सेस, रैंडमनेस का कुछ नहीं आ रहा। और उस समय जब डार्विन ने थ्योरी दिया था उस समय के आसपास जो बड़े बड़े साइंटिस्ट थे जैसे बोल्ट्जमैन था और बहुत साइंटिस्ट थे, वो लोग सब रैंडम थ्योरीज के बारे में बात करते थे। आपने केमिस्ट्री में आर्नियस थ्योरी पढ़ा है, आर्नियस थ्योरी इसका फाउंडेशन क्या है, इट इज रैंडम कोलिशन। और रैंडम कोलिशन के लिए एक एनर्जी की इक्वेशन थी, somehow it is calculating energy of that unit of mass. तो लेकिन अब जो सेंचुरी है वो 21st century है, अब साइंटिस्टों के पास एडवांस मैकेनिज्म एक्सपेरिमेंट फैसिलिटीज है, माइक्रोस्कोप सुंदर है, पेन है, पता नहीं कितने कितने अच्छे इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इतने नोबेल लॉरेट्स हो गए हैं तब से आज तक। तो जो बायोलॉजी का जो तरीका है वो भी चेंज हो गया है। अब जैसे वो साइंटिस्ट दिखा रहे थे जो शिपिरो, तो उनका जो बुक है उसमें आप पहले पढ़ोगे, अब नोलोंगर इस रेवोल्यूशन एक डिपेंडेंट फ्रॉम जस्ट म्यूटेशन और एक्सीडेंट्स, रेवोल्यूशन थ्योरी है उसका म्यूटेशन या चांस इवेंट से आप कुछ नहीं कर सकते। तो रेवोल्यूशन मतलब क्या है, हाउ डिफरेंट लाइफ फॉर्म्स कैन हाउ डिफरेंट लाइफ फॉर्म्स अपीयर्ड इन दिस वर्ल्ड, एनी रेवोल्यूशन थ्योरी। सो
वी सी सो मेनी लाइफ फॉर्म्स, मंकीज, ह्यूमन बीइंग्स, बैक्टीरिया, प्लांट्स, एनिमल्स. सो व्हेन डार्विन ने जब अपना पहला थ्योरी दिया तो उसको लगा इतना डाइवर्सिटी करो कैसे एक्सप्लेन करो. तो उसने बोला निश्चित रूप से पहला कोई लाइफ रहा होगा, पर वो पहले लाइफ से बना उसके बाद वो कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स मतलब बहुत ही जटिल तरीके से रिएक्ट हो गई होगी बड़े बड़े और लिविंग ऑर्गेनिज्म बन गए. तो डार्विन को भी बहुत सारा डाउट था उस समय, लेकिन फिर भी उन्होंने बोला समहाउ अदर दे केम टू बी, मतलब कोई थ्योरी एक्सप्लेन नहीं किया ठीक से, साइंटिफिकली एक्सप्लेन नहीं किया, जैसे एक प्रपोजल दिया. उसके प्रपोजल में तीन पॉइंट्स थे. फर्स्ट पॉइंट था एक्चुअली जो उसने एक्सेप्टेशन नहीं किया था, बाद में इसको इससे बनाया गया बाय सम अदर साइंटिस्ट लाइक बेस्ड अपॉन डेवलपमेंट्स ऑफ दोज टाइम्स फिशर राइट ये कुछ साइंटिस्ट थे उन्होंने किया. पहला पॉइंट था म्यूटेशंस. म्यूटेशन मीन्स जो जेनेटिक मेकअप है जीन्स है, जीन्स कंप्लीटली डिटरमाइन द फिनोटाइप. आपको पता है फिनोटाइप क्या होता है? फिनोटाइप मीन्स द मॉर्फोलॉजिकल फॉर्म. ये दो हाथ बाहर से दिखने में क्या लगता है, ऑर्गन्स हैं, दो हाथ हैं, कान है, नाक है, प्रत्येक प्रत्येक जीव का एक स्ट्रक्चर होता है. लेकिन एक सेल का भी स्ट्रक्चर है, सेल मेम्ब्रेन है, अंदर न्यूक्लियस है, उसके अंदर साइटोप्लाज्म है, इतना कुछ है. तो उसका जो परफेक्ट एक ऑर्केस्ट्रेशन है, उसका जो इंफॉर्मेशन है, उसका जो साइंस है कहाँ पर है, सीक्रेट कहाँ पर है. तो उनको लगा दो शायद दो थॉट दैट इज द जीन्स है कि नहीं. डू यू नो व्हाट आर जीन्स? व्हाट इज जीन्स? व्हाट इज जीन्स? डीएनए. डीएनए देयर आर 23 पेयर्स ऑफ जीन्स एंड 23 एंड देयर विल फॉर्म देयर विल फॉर्म अ चाइल्ड इन द अलग अलग जीवों में नंबर अलग है. ह्यूमन बींग्स हैं 23 पेयर्स एंड अदर ऑर्गेनिजम्स हैव डिफरेंट नंबर ऑफ पेयर्स एंड इन दोज डीएनए सेगमेंट देयर आर सर्टेन न्यूक्लियोटाइड बेसेस ए जी जी सी सी एंड दिस दे थिंक जीन्स आर सम स्ट्रेचेस ऑफ डीएनए सेगमेंट. और वो जो स्ट्रेच होता है डीएनए का सेगमेंट उसके साथ जो ये हाथ का जो स्ट्रक्चर है उसका कुछ रिलेशन. सो नेक्स्ट लाइन, नेक्स्ट लाइन, नेक्स्ट लाइन. मैं इसको थोड़ी देर में समझाऊंगा. बात यह है कि जैसे आजकल क्लोनिंग का एक्सपेरिमेंट होता है, क्लोनिंग का एक्सपेरिमेंट कैसे करते हैं आपको मालूम है? वो लोग कहीं से सेल ले लेते हैं, हैंड से या कहीं से भी, नॉट फ्रॉम द देयर टू टाइप्स ऑफ सेल्स, गैमेटिक सेल्स एंड सोमेटिक सेल्स. गैमेटिक सेल्स मीन्स वन सेल कम्स फ्रॉम द मदर एंड वन क्रोमोसोम कम्स फ्रॉम मदर एंड वन फ्रॉम द फादर द कंबाइंड एंड द प्रोड्यूस द फर्स्ट सेल इन द वूम दैट इज कॉल्ड जाएगा. देन वहाँ से ए न्यू इंडिविजुअल कम्स. आर यू अंडरस्टैंड? लेकिन वहाँ से आई विल ट्राई माय बेस्ट टू स्पीक स्लोली. माय वॉइस इन जनरल इज स्लो. But if you like, you can come and sit here. Come in front. Yeah, better. Yeah, better. So the problem is that in the gametes, one of the chromosome is coming from the mother and one is coming from father. So when they combine, there are variations. ठीक है, इन द नेक्स्ट जनरेशन. सो नाउ इफ यू वांट टू हैव एन एग्जैक्ट कॉपी ऑफ द मदर और फ्रॉम द पेरेंट टू चाइल्ड लाइक यू वांट टू हैव मेनी आइंस्टाइन. सो दे थिंक आइंस्टाइन कैन बी एक्सप्लेन बेस्ड अपॉन ओनली द जीन्स बिकॉज जीन्स डिफाइन द होल लाइफ. दे थिंक लाइक दैट. सो दे टेक वन सेल फ्रॉम समवेयर से द स्किन और द हेयर समवेयर एंड दे पुट इन प्रॉपर कंडीशन. और उससे क्या होता है उस सेल्स है तेने गोल समझ आते हैं क्लोनिंग. तो क्लोनिंग में प्रॉब्लम क्या है? पूरा इंडिविजुअल दोनों कॉपी कर सकते हैं सब फीचर्स, लेकिन आप क्या बोल सकते हो
कि वी कैन प्रोड्यूस ए मैन विद सेम इंटेलिजेंस एट आइंस्टाइन क्या ट्वनी करके हम एक और आइंस्टाइन बना सकते हैं, एक और न्यूटन बना सकते हैं, एक और सचिन तेंदुलकर बना सकते हैं, अगर बनाना होता बहुत अच्छा होता तो एग्जैक्ट कॉपी नहीं होता। तो मतलब कुछ फ़र्क है, जीन्स में कुछ कमी है। तो ये जो तथ्य है कि अभी प्रोड्यूशन के लिए हम ब्रॉड तरीके से आ रहा है। और दूसरा चीज़ जो खंडन हो रहा है कि बॉडी में जो एक्शन होते हैं वो रैंडम नहीं है, वो वेल ऑर्गेनाइज है, वो प्रोग्राम है, वो वेल स्ट्रक्चर्ड है एंड देयर मीन्स टू एन। क्या केमिकल रिएक्शन कभी भी किसी मीनिंगफुल पर्पज़ के लिए होते हैं? अगर आप हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को एक साथ लाओगे तो रिएक्ट हो क्या पानी बन जाएगा? सोडियम और NaOH और HCl के साथ लाओगे दे विल रिएक्ट टू प्रोड्यूस NaCl। क्योंकि लेकिन जो ह्यूमन बॉडी में जो चीज़ हो रहा है, जो रिएक्शन हो रहे हैं वो सिर्फ रिएक्शंस नहीं है सिर्फ, क्योंकि वह एक लिविंग पैराडाइम में काम कर रहे हैं। तो लाइफ है पर्पस, लाइफ है गोल। तो दैट गोल इज मिसिंग इन केमिकल रिएक्शंस एंड दैट यू विल सी नेक्स्ट लाइन। हाँ यस आई थिंक यू। अब देखो बायोलॉजी में ये जो गुलाब का फूल है, अगर हमें स्टडी करना है तो वो लोग क्या करेंगे, पहले सेल को तोड़ेंगे। वो सेल के अंदर क्या कंपार्टमेंट्स है वो देखेंगे, उनके अंदर DNA है, RNA है, प्रोटीन्स हैं, तो उनको स्टडी करेंगे। जब इतना कुछ बायोकेमिस्ट्री कर लेंगे देन लास्ट क्वेश्चन इज कमिंग, बट व्हाट इज हाउ इज द लोटस फ्लावर कंपोस्ट, व्हाट इज द आंसर? समझ में आ रहा है? हाउ कैन यू कंबाइन ऑल योर बायोकेमिस्ट्री रिएक्शंस एंड प्रोड्यूस वन लोटस फ्लावर? जैसे हमारे महाराज बोलते हैं आपको मालूम है फोटोसिंथेसिस का रिएक्शन है, उससे एक क्वेश्चन आपको मालूम है, ठीक है? तो आप रिएक्शंस को लो, वो मटेरियल्स को लो जहाँ से स्टार्ट होता है, और एक घास का पत्ता बना के दिखा दो। क्या आप लेबोरेटरी में एक भी घास का पत्ता बना सकते हैं? हाँ या ना? पर आपका तो फोटोसिंथेसिस इक्वेशन पर इतना आपको घमंड है कि हमने सीक्रेट ऑफ क्लोरोफिल फॉर्मेशन निकाल दिया है, दैट इज फोटोसिंथेसिस। लेकिन फोटोसिंथेसिस का रिएक्शन यूज करके क्या आप एक जिंदा भी नहीं बना सकते हो? तो आपको जीवन के भर में उस रिएक्शन से कितना समझ में आया, ये क्वेश्चन समझ में आ रहा है? मतलब जो सेल को पार्ट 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 तोड़ तोड़ के जो हम क्षुद्र क्षुद्र इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं उसको कंबाइन करके हम पूरा सेल बनाने में सक्षम नहीं हो पा रहे। मतलब द सेल हैज समथिंग मोर देन केमिकल सेलेशन। तो यह चीज़ एम्पिरिकल रिडक्शन से इंग्लिश टर्म है, आपके लिए कठिन है लेकिन मीनिंग बहुत साधारण है कि सेल को तोड़ लो, तोड़ के उसको स्टडी करो, यही मतलब है उसका। लेकिन उससे हम फंडामेंटल रिडक्शनिज्म नहीं ला पाए हैं। फंडामेंटल रिडक्शनिज्म मतलब अगर आप सोचते हो कि वो सेल सिर्फ केमिकल से कंपोज है, तो केमिकल्स ऑलरेडी अवेलेबल है सेल के अंदर, सेल को आप तोड़ दो, तोड़ के फिर से कुछ करो कि वो फिर से एक सेल बन जाए, ठीक है? क्या पॉसिबल है? नहीं। आपको कमल का फूल बनाने के लिए कमल के पौधे के पास ही जाना पड़ेगा, तो कमल के पौधे से ही उसके बीज से ही एक बार कमल फूल बनते हैं, यही तो है ना? तो दैट मीन्स टू मेक ए लाइफ यू हैव टू कम टू ए प्रीवियस कंप्लीट लाइफ। केमिकल्स डोंट कंबाइन टुगेदर टू गिव राइज टू लाइफ, दिस इज नॉट ट्रू इन एनी लेबोरेटरी इन ऑल ओवर द वर्ल्ड। This is a big problem to why it is impossible to understand life as combination of purely chemical reactions. This is a major point that we have to understand. Next slide. हाँ तो अब तो हम मतलब जीन के बारे में डिस्कस कर रहे थे। तो देखो जीन जो क्या चीज़ है इसका अभी तो कोई फिक्स आइडिया नहीं हो पाया है। जीन का जो कॉन्सेप्ट है वो चेंज होता जाता है जितना जितना एडवांस होता है, एडवांस जिसके अनुसार जीन और जब और भी जो डेफिनेशन है वो तो बार बार चेंज होते गया। आज से 100 साल पहले 1900 में जीन के बारे में कोई ज़्यादा आइडिया नहीं था, बस उनको लगता कि एक जीन है। मेंडल बल के साइंटिस्ट का नाम सुना है? मेंडल का नाम सुना है? पीटेड एक्सपेरिमेंट्स विद पीस को उसने अलग अलग प्लेस लेकर उसने कंबाइन किया, कमेंट करके उसने दिखाया
की उनकी जो ट्रेड्स हैं वो रिपीट होती है जनरेशन में. आफ्टर थ्री जनरेशन यू गेट बैक द ट्रेड टाइगर विद मेनी एक्सपेरिमेंट्स. सो उसने ये प्रमाण किया उसके साथ उसके अनुसार कि जो इंफॉर्मेशन है अंदर जो प्लांट्स के अंदर या सीड्स के अंदर पीर के अंदर स्पेशली दैट इज बीइंग फेथफुली ट्रांसफर्ड एंड बीइंग अगेन इट रीअपीयरिंग इन थ्री जनरेशन. पहले क्या था तो क्यों इसका सिग्निफिकेंस था. पहले जो आइडिया था कि जो इंफॉर्मेशन है एक प्लांट के अंदर उसके नया जो प्लांट आ रहा है तो जो उसके जो ट्रेड्स हैं वो सेग्रीगेट हो जाती है. मतलब जैसे कोई काला है तो अगले जनरेशन में अगर वो किसी गोरे से मिक्स हुआ थोड़ा गोरा हो गया काला थोड़ा गोरा हो गया आगे जनरेशन में थोड़ा और गोरा हो गया फिर और गोरा हो गया एंड लास्ट उसमें वो कलर रह गई नहीं ऐसा मीनिंग था लोगों. लेकिन ये मंडल ने दिखाया कि जो काला है अगले जनरेशन में वो गोरा हुआ लेकिन अगले भी जनरेशन में फिर से वो काला रिपीट होता है. तो मतलब दिखाया कि जीन्स में कुछ एक प्रॉपर्टी है जो कि सेग्रीगेट नहीं होती. प्रॉपर्टी आर नॉट सेग्रीगेटिंग बट दे आर कॉम्बाइनिंग एंड प्रोड्यूसिंग डिफरेंट प्रॉपर्टीज. तो मतलब उसने दिखाया कि इंफॉर्मेशन जो कि जो जनरेटिव इंफॉर्मेशन होती है वह कंजर्व होती है. तो इससे लोगों को लगा कि जरूर यहीं पर इंफॉर्मेशन स्टोर होता है सेल्स के अंदर. तो उनको लगा वो चीज़ जीन्स. लेकिन जीन्स एग्जैक्टली क्या है उसके बारे में लोग मन में अलग अलग स्पेकुलेशंस थे. लेकिन 1953 में क्रिक और वाटसन ने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसके अनुसार उन्होंने पता लगाया कि जो डीएनए है वो हेरिटेज मटेरियल में ट्रांसफर होता है एक जनरेशन टू नेक्स्ट जनरेशन फेथफुल. और उसका स्ट्रक्चर है डबल हेलिक्स. यह उन्होंने पता लगाया मेनली डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर. तो उनको लगा कि जबकि डीएनए इतना एग्जैक्टली ट्रांसफर हो जा रहा है जनरेशन टू जनरेशन इसी डीएनए में ही सारा जीवन का सीक्रेट ट्रांसफॉर्मेशन होगा ऐसा लगा. तो उन्होंने बोल दिया डीएनए इज सीक्रेट ऑफ लाइफ. तो कहने के लिए कह दिया लेकिन उसका प्रमाण क्या है. आपने सिर्फ देखा है कि वो हेरिटेज में ट्रांसफर होता है तो उसका एक लॉजिक आपको देना पड़ेगा. तो लॉजिक लॉजिक के समय उन्होंने एक आइडिया दिया था उसका नाम था सेंट्रल डॉगमा. सेंट्रल डॉगमा मतलब डॉगमा का मतलब होता है उसका कोई प्रमाण नहीं है लेकिन आप हंस से एक इंट्यूशन से आप बोल रहे हो. आप प्रूव नहीं कर सकते हो लेकिन आप ज़बरदस्ती बोल रहे हो कि ऐसा ही है. उन्होंने बोला लेकिन अगर डॉगमा तब करेक्ट होगा जब जब तक आप नेचर में एक भी ऐसा रिएक्शन नहीं कर लगाओगे जिसमें जो डीएनए है वह प्रोटीन के द्वारा होता है. ऐसा क्यों है इज अनदर क्वेश्चन. बट चूँकि लेटर ऑन 1970s में यह चीज़ सस्टेन नहीं हुआ उन्होंने पता लगा लिया कि डीएनए भी चेंज होता है. डीएनए भी सेल के द्वारा मैनिपुलेट हो जाता है इसलिए बाय 2000 आइडिया चेंज. एंड नाउ जीन इज ए वेरी फंक्शनल यूनिट. जीन दिस डीएनए पार्टिसिपेट इन सेल फंक्शन एक्टिविटीज. तो इसलिए वी कैन होल्ड दैट सारा सेल इंफॉर्मेशन डीएनए में ही. नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट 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 नेक्स्ट. तो ये है साइंटिस्ट नाम है स्पॉटिंगर. स्पॉटिंगर जो था जो है ही वाज अ बिग साइंटिस्ट एंड ही वाज फ्रेंड ऑफ निल्स बोर अल्बर्ट आइंस्टाइन मैक्स प्लैंक जर्मन साइंटिस्ट दैट बोडिंगर सर्कल. स्पॉटिंगर ने ही हाइड्रोजन एटम का इक्वेशन दिया. डू यू नो द इक्वेशन हाइड्रोजन क्वांटम मैकेनिकल इक्वेशन साई फंक्शन दैट वाज गिवन बाय स्क्रोडिंगर. स्क्रोडिंगर ने भी बोला उसने उसने किताब लिखा था उस किताब का नाम था व्हाट इज लाइफ 1945 में. तब डीएनए का डबल स्ट्रक्चर डिस्कवर नहीं हुआ लेकिन इसने बोला कि हमको ऐसा लगता है कि ऑर्डिनरी केमिकल रिएक्शन से ये एंट्रोपी प्रिंसिपल से एक्सप्लेन नहीं होता है सेल. तो ज़रूर कुछ एक कोडेड इन्फॉर्मेशन होना चाहिए स्क्रोडिंगर ने ऐसा लिखा था विच विल बी एबल टू मैनिपुलेट एनवायरमेंट फॉर इट्स ओन सर्वाइवल. क्योंकि एक सेल है उसमें बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स हैं पॉलीमर्स हैं तो
नेचर में बॉडीली स्ट्रक्चर्स रह नहीं पाती है, बहुत डिग्रेड हो जाता है। जैसा जैसे अगर सेंटर होता है, जब हम मर जाते हैं तो हमारा जो सुंदर शरीर ढांचा है वो गल जाता है, उसका जो अलग अलग स्ट्रक्चर है वो नहीं रह पाता। लेकिन जब तक हम जिंदा हैं तब तक इस सुंदर शरीर का ढांचा कैसे निकल होगा, ऐसा क्या इसका क्या कहानी है? अगर आपको एक एसी चलाना है या आपको जो रेफ्रिजरेटर चलाना है तो उसके लिए आपको हीट साइकिल चलाना पड़ता है, रैंकिन साइकिल, हीट साइकिल, कार्बन साइकिल, उसमें आपको हीट सोर्स देना पड़ता है, हीट सिंक देना पड़ता है, एंड देयर मस्ट बी सम एनर्जी टू बी अप मस्ट बी वर्क सम वर्क मस्ट बी डन ऑन द सिस्टम टू मेंटेन दैट कंस्ट्रक्शन। यही तो है, इस बॉडी के ऊपर वर्क करने वाला इंफॉर्मेशन कहाँ से आ रहा है, यह प्रश्न। तो इसके लिए कॉन्सेप्ट दिया था नेगेटिव एंट्रोपी, क्योंकि पॉजिटिव एंट्रोपी का सिर्फ है तो चीज़ें टूट जाएंगी, चीज़ छुट्टी हो जाएगी, तो उसका अपोजिट भी प्रिंसिपल होना चाहिए, इसको हमने कहा नेगेटिव एंट्रोपी। नेक्स्ट लाइन, तो अब जब 21st century आ गया है तो बायोलॉजी की थ्योरीज में बहुत सारा चेंज आ गया। पहले साइंटिस्ट लोगों ने कहा, डार्विन ने कहा कि जो ये जो नॉवल्टी का मतलब होता है जैसे नॉवल फीचर्स, मतलब तो जो चीज़ पहले नहीं थी उनको डेवलप होना। जैसे अगर आप बोलते हो एक मछली है और पानी में आराम से रहती है ना, लेकिन अगर वो जमीन में आएगी तो उसको मेढक की तरफ खुड़कना पड़ेगा और इसको हवा में रहने का फंक्शन उसको सीखना पड़ेगा। तो ये चीज़ तो मछली भी नहीं है, तो अगर आप बोलते हैं मछली अगर फ्रॉग बन गया है तो उसमें इतने सारे फंक्शंस का डेवलपमेंट हुआ है उनको, तो वो नॉवल्टीज कहाँ से है ये प्रोसेस, तो सब गैस वर्क था लोगों का। डार्विन ने गैस किया था कि कॉम्प्लेक्स रिएक्शन से हो गया, संभव हो गया, नेचुरल सिलेक्शन थ्योरी था हो गया। लेकिन अब साइंटिस्ट बोल रहे हैं कि पॉसिबल है, ये तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि सेल्स म्यूटेशन से या रैंडमली काम करते ही नहीं, म्यूटेशन ऑल्सो नॉट रैंडम फर्स्ट थिंग, और सेल केमिस्ट्री इज नॉट रैंडम, तो रैंडमली होता नहीं रहेगा। दूसरा चीज़ है नेचुरल सिलेक्शन का मीनिंग है कि सडनली कोई चेंज हो गया, अगर वह चीज़ चेंज होने के बाद अगर वो फिट है इन्वायरमेंट में तो इन्वायरमेंट प्रेशर से उसकी स्मेट होना चाहिए, तब जाकर उसको नेचुरल सिलेक्शन कहते हैं। लेकिन अगर नेचर को पता ही नहीं है कि क्या फिट है उसके लिए, तो वह उस स्टेज तक कैसे लाएगा उसको, हो जा रहा है प्रश्न। अगर नेचर इज नॉट नो व्हाट इज द नॉवेल्टी, हाउ इट कैन ब्रिंग दैट प्रीवियस फीचर टू दैट स्टेज, बिकॉज ऑफ दैट उन्होंने अभी जो थ्योरी आ रहा है उसमें बोल रहे हो कि नॉवल्टी इज नॉट द रिजल्ट ऑफ रैंडमनेस, तो डार्विन्स रैंडम थ्योरी इज नो लॉन्गर गोइंग टू वर्क टू एक्सप्लेन नॉवल्टीज। दैट मीन्स वी नीड समथिंग मोर देन मोर कॉन्सेप्ट्स देन मियर नॉवल्टी, और उसका प्रमाण है कि सेल रिएक्शन से ब्रेन में एनर्जी आपको शुरू करती है। एनीवे ये सब दिस आर ऑल सम डिटेल्ड पॉइंट्स, एक्चुअली मैं एक पॉइंट लिखा हूँ लेकिन एक्चुअली ये सब ऑल वेरी वेरी डिटेल्ड टॉपिक्स, तो आई विल जस्ट टेल वन ऑफ सेंटेंसेस जस्ट टू मेक ए इंप्रेशन। सो ये अडेप्टिव चेंज इज ड्यू टू नेचुरल सिलेक्शन, पहले उन्होंने बोलता था कि अडेप्टिव चेंज अडेप्शन कैसे हो गए, अडेप्शन ऐसे हो गए जैसे एक एग्जाम्पल देता है, तो जैसे एक आदमी है या जैसे आपके पास नाखून है, जिन जीवों के पास नाखून है तो नाखून से वो लोग लेकिन कील आगे लगे, और जो आदमी के पास नाखून तो नहीं था तो आदमी आराम से खाना बन जाएगा किसी के लिए, तो नाखून से जो तो इसलिए आदमी को बचने के लिए क्या करना पड़ा, आदमी को टूल छोड़ना पड़ा, टूल्स पत्थर से टूल बनाया, ये केव मैन वो सब, फिर इन्होंने ऐसे दिया। तो प्रश्न ये है कि अगर आपको टूल्स बनाना है दैट इज सिम्टम ऑफ इंटेलिजेंस, वो इंटेलिजेंस कहाँ से आया, तो देर वेरी इंटेलिजेंस इज एन अडेप्टिव फीचर मीन्स अगेन एक्सीलेंस, बट हाउ कम इंटेलिजेंस इज नॉट सम एक्सीडेंटल थिंग, इंटेलिजेंस इज समथिंग विच इज वेरी गोल ओरिएंटेड एंड फंक्शनल ओरिएंटेड, तो हाउ सो मच एल्गोरिथमिक इंफॉर्मेशन केम इन टू लिविंग ऑर्गेनिज्म इज नॉट क्लियर, सो देयरफॉर
इधर आप 4 पॉइंट देख रहे हो, 1, 2, 3, 4, 5 पॉइंट, सेल एज नियर ब्लाइंड बाग ऑफ बायोकेमिकल एक्टिविटी, दैट मीन्स केमिकल्स डोंट हैव एनी पर्पस, दे जस्ट रिएक्ट अकॉर्डिंग टू द कंडीशंस, बट सेलुलर फंक्शन जो है, सेल में इंटेलिजेंस है, बुद्धि है, विदाउट इंटेलिजेंस एंड कॉन्शियसनेस यू कांट एक्सपेक्ट सेलुलर एक्टिविटीज, सो देयरफॉर हाउ कैन यू से ब्लाइंड एक्टिविटीज ऑफ केमिकल्स विल लीड टू सम ह्यूमन स्ट्रक्चर्स एंड हायर कॉन्सेप्ट ऑफ इंटेलिजेंस. तो ये विल टेक दिस डिस्कस ओनली टू एग्जांपल्स टू शो हाउ द सेल फंक्शन इज वेरी इंटेलिजेंट एक्टिविटी एंड देन विल कंक्लूड आवर. तो ऐसे तो बहुत सारे एग्जांपल्स हैं और दिस इज लाइक अ सेंटर व्हाट इज एक्चुअली हैपनिंग फ्रॉम द सेल इन द बायोलॉजिकल वर्ल्ड. सो एक साइंटिस्ट था, नेक्स्ट लाइन, उसका नाम था जैकब स्मोनॉट. उसने 1941 में पीएचडी किया था. उसने ये पता लगाया कि जो इकोलाई होता है, इकोलाई बैक्टीरिया में बहुत सारा रिएक्शन होता है, उनका एक्सपेरिमेंट हुआ है. इकोलाई इज ए यूनिसेलुलर बैक्टीरिया एंड उसके ऊपर बिकॉज इट इज फ्रीली अवेलेबल एक्सपेरिमेंटल इज डन कल्चर सर इज इज टू मेक मेनी एक्सपेरिमेंट्स एज वेल. सो उन्होंने पता लगाया वो दो तरह का शुगर खाता है, एक शुगर का नाम है ग्लूकोज, एक का नाम है लैक्टोज. तो ग्लूकोज शुगर जो है उसका मेटाबॉलिक रेट बहुत हाई है और जो लैक्टोज है उसका मेटाबॉलिक रेट लो है. तो उसने देखा, उसने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किया, किस किस में ग्लूकोज प्योर ग्लूकोज लिया, किस में प्योर लैक्टोज लिया, किसी में उनका मिक्सचर लिया. मिक्सचर लेके उसने उसका जो मेटाबॉलिक रेट शुरू करने के बाद उसने अद्भुत चीज पाया कि जब वो एक मिक्सचर लेता है तो पहले जब तक वो ग्लूकोज होता है तब तक वो लैक्टोज छूता नहीं है, पहले ग्लूकोज को ही खाता है. ग्लूकोज को खाने के बाद कुछ देर तक रिएक्शन रुक जाता है, रुकने के बाद फिर से वो रिएक्शन शुरू होता है जिसमें लैक्टोज को डाइजेस्ट करना आरंभ होता है. दैट मीन्स इट इज टू इट बाईफेजिक रिएक्शन. इन द फर्स्ट फास्ट फेज ग्लूकोज इज बीइंग डाइजेस्टेड एंड देयर इज सम गैप एंड देन लैक्टोज. तो प्रश्न ये है, इसमें एक सिलेक्शन प्रिंसिपल आता है, चॉइस आता है, मीन्स ई कोलाई चूजेस द बेस्ट शुगर. If there is glucose and lactose, it will eat only glucose and not lactose. So how such a thing is happening? Understand? So this cannot be merely chemical reaction. Maybe information stored here or once a whole. It must be some controlled activity, some what they say operational, like an operation. So jab glucose khatam ho jata hai, tab uska metabolic atushta hai. और उसके बाद वो लैक्टोज को ग्लूकोज कन्वर्ट करता है, फिर वो ग्लूकोज बनता है, जब फिर खाता है. तो इतना सब उसने देखा तो उसने उसके नाम दे दिया डाइऑक्सी. उसे लिखा नेक्स्ट डे. तो जीन का कॉन्सेप्ट तो हमेशा ही था, तो उनको लगा कि जो ग्लूकोज डाइजेशन है इट इज ड्यू सम जीन इज नोन एज लैक्टोज. असल ग्लूकोज के लिए जो जीन है और जो लैक्टोज के लिए उसके जीन है लैक्ट जीन. तो पहले 1940s में दे हैड नो आइडिया व्हाट इज जीन. दे जस्ट थॉट इट इज जेनेटिक मैप, इट इज क्रोमोसोम जेनेटिक मैप है. इन केस ऑफ इकोलाई हैज इट्स ओन क्रोमोसोम स्ट्रक्चर. उस मैप में कहीं पे ब्लैक जीन है बस इतना ही आइडिया, सारे सिंगल पॉइंट. लेकिन 1960s तक वो आइडिया कितना चेंज हो गया. देखो सेकेंड पॉइंट, उसमें उस ब्लैक जीन द ब्लैक बिकम हैविंग मेनी सेगमेंट्स. एक देखो आई है, ओ है, जेड है, वाई है, ए है, पांच सेगमेंट है. ये जो है लैक जो ये जो जेड है ये लैक जेड है, लैक वाई, लैक ए, आई है रिप्रेसर, वो है ऑपरेटर. मतलब पब्लिक स्ट्रक्चर्स, पब्लिक स्ट्रक्चर मीन्स कंटिन्यूस स्ट्रक्चर्स, मतलब ये अलग अलग कंपार्टमेंट्स हैं कनेक्टेड. और लैक टू डाइजेस्ट लैक्टोज दे आर वर्किंग एज ए ऑपरेशन. उसमें देर आर रिप्रेसर्स, देर आर रेगुलेटर्स, अलग अलग सेक्शंस हैं और ये सबको कोऑर्डिनेट करने के लिए बीच में एक ऑपरेटर भी है. बाद में 80s में तो और कॉम्प्लेक्स हो गया. दैट मीन्स जीन वाज नॉट अ वेरी सिंपल थिंग एनीमोर. जीन इज वेल कंट्रोल्ड फंक्शन. इट्स लाइक ऑलमोस्ट लाइक इट कॉल्ड प्रोग्राम. इट इज इंफॉर्मेशन रिच. इट इज नॉट जस्ट सम मॉलिक्यूल इज देयर एंड जीन एंड ज़ूम फॉर रिएक्शन टू फॉलोअर्स. नो, इट इज मेकिंग डिसीजंस, making some choices,
इज रेगुलेटिंग फंक्शंस नेक्स्ट स्लाइड तो देखो जो सेल फंक्शंस हैं एटलीस्ट इस लैब में रहो एक्चुअली पहले इसमें लैब जीन होते थे बाद में उसमें ऑपरेशन होने से देखो उसका नाम कहते हैं लैब ओपेरॉन यू नो फेमस है लैब ओपेरॉन ओपेरॉन मीन्स ऑपरेशन वहाँ से ओपेरॉन हो गया सो देयरफॉर ये जो पूरा प्रोसेस है इसका भी कंप्यूटर प्रोग्राम पर लिख सकते हैं मीन्स इट इज चूजिंग इफ देन एल्स ऐसे हो रहा है सो हाउ दिस देयरफॉर द कंक्लूजन इज द डीएनए मॉलिक्यूल it is not just some sequence of molecules. DNA molecule is not just a sequence of molecules. It is a program. It is a code. Understand? DNA is a code. And it is information rich. So from where the information was burned into the DNA structure? From where the information came in the sequence of molecules? That is the question. That means life is contributing to the processes of the cell by printing its form of the molecules. So this is a major question. What is the information source? Because it is not just a chain of molecules. See, a polymer is also long chain molecule, polymer. But a polymer is what? One small monomer unit is there, repeated n times, it is a polymer. So it is very monotonous, like polyacetylene. So acetylene can be monomer here, there is repeated. But DNA molecule is not like that. It is very specific. उसका एक folded structure होता है, उसका एक spatial structure होता है. Actually, the DNA molecule is stressed like this, molecule to molecule. It is almost like, I don't know how many is long. At least, I heard some kilometer like this. The DNA molecule will move kilometers. But by a cell के अंदर how this fit like a very well structured problem. So that spatial form itself is an information. Understand? फिर जब उसके operations होते हैं तो वो DNA को cut भी करता है cut करके फिर उसका काम करके फिर से उसको join करता है if you want to disturb the whole structure then it will become very difficult activity. But its information is so precise that it is doing all these computed actions in a very small space. And we have to say it is a highly informational activity that is doing. Very, very high information. Now that information can calculate. Now the point is that from where that information came? Of course you can't calculate the functional information. Can calculate the structural, some type of information you can calculate. So, from where can you then source some information? Next slide. तो एक और interesting है जब एक इस DNA का जो आप बुद्धिमानी देखोगे DNA मतलब this whole cellular process of proofreading, then you will be surprised how wonderful it is. See, when the DNA polymer is forming, so what happens? It separates into two strands for separating each other. Then from each strand, a new copy is being made. Then one cell becomes two cells in mitosis or meiosis. In mitosis process, one cell becomes two cells. Is it? So what happens during the polymerization step itself? The pehla polymerization. एक टेम्पलेट ऐसा है उस टेम्पलेट के ऊपर एक और पॉलीमर बन रहा है ठीक है उस समय जब पॉलीमर बन रहा है दैट इटसेल्फ एक्ट्स एज ए स्कैनर इफ देयर इज सम मिस्टेक इन द डीएनए पॉलीमराइजेशन देन पॉलीमराइजेशन विल स्टॉप इट विल नॉट कंटिन्यू एंड इट विल कट द एंजाइम विल कट द रॉन्ग पोर्शन रिलीव द टॉर्शन एंड it will remake the correct segment and join there and then again continue the polymerization process. So that means the actual polymerization step is not a blind chemical reaction because there are checkpoints. It is checking whether the polymer is right or wrong. Understand? Means it is a cognitive activity.
What are the symptoms of cognition, consciousness? You are saying that awareness or knowing, isn't it? So that means the cell knows what kind of polymer it wants as a DNA molecule. Otherwise, why it is checking? बच्चे होता है अगर एरर होता है तो वहाँ से फिक्स करता है फिर आगे बढ़ता है. तो दैट इज द फर्स्ट. जब पूरा बल्ब बन जाता है उसका सेकेंड स्टेप चेक करता है. मीन्स इट चेक्स ईच एंड एवरी पॉइंट इन होल चेन. और वहाँ पे जाके तीन एंजाइम देखो नीचे लिखे हैं म्यूट एस म्यूट एस एल म्यूट एच. तो म्यूट एस मतलब इज एक्चुअली स्कैनर स्कैनिंग एंजाइम. पूरा बल्ब को वो स्कैन करेगा और जहाँ जाकर उसका एरर दिखा वहाँ जाकर अटक गया. ठीक है. फिर जो दूसरा एंजाइम है म्यूट एल वो डिटेक्ट करता है कहाँ कहाँ पर म्यूट एस अटैच्ड है. वहाँ वहाँ पर जाके म्यूट एच को वो अटैच कर देगा. वो तो बाद में क्या होगा वो जो रॉन्ग सेगमेंट है उसको कट करेगा. उसको कट करके जो बाकी एंजाइम्स हैं तो एक और फेरस म्यूट बनाएंगे वहाँ जाकर उसका फिट कर देंगे. सो इन दिस टू स्टेप प्रोसेस दिस इज फॉर प्रोकैरियोट्स इकोलाई. इट मीन्स it gets error-free enzyme DNA molecule. The error frequency is 1 in 10^9. It's so much precise actually. So is a chemical reaction checking its own correctness? No. But DNA polymerization is checking for its accurate copy. So how is that happening? Because it is not not described as mere chemical activity. Because here additional parameters are there, like signaling, checkpoints, recognition, surveillance, monitoring, information, communication. So this is too much. That's why least you can say is that these are not random chemical reactions. Least you can say. And how actually this is happening? This will be the goal of the 21st century research. This is what Shapiro and others are concluding. Next slide. Next slide. तो वो जो सर्वे डॉ वो जो ऊपर का पॉइंट दिख रहा है ना थोड़ा मोटा है और नीचे भी देखा थोड़ा मोटा सा है. तो पहले लोग उसे इतना सिंपल जी समझता था कि डीएनए में सारा इन्फॉर्मेशन है और पूरा सेल को वो डिस्ट्रॉय कर रहा है. इट वॉज सिंपल एजम्पशन डॉगमेटिक मीन्स डॉट प्रूफ लाइक दैट. But when the actual proofs came out, they said that is not correct. What is correct is this. So Francis Crick ने तभी बोला था अगर मेरा सिंपल डॉग्मा अगर इन द ड्यू कोर्स ऑफ रिसर्च इज बीइंग डिस्प्रूव्ड देन इट विल शेप द फाउंडेशंस इंटेलेक्चुअल फाउंडेशंस ऑफ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी. तब देखो वो चीज़ तो पूरा शेकी हो गया है कुछ अलग ही चीज़ बन गया है इसे है ना. मीन्स वी कैन नॉट से the entire information of the cell can be localized into any molecule. Rather, the whole cell is computing information as to how to achieve its functions and goals. So therefore, it is a very information-rich paradigm, and not only it is information-rich, it is cognitive paradigm. So therefore, cognitive means knowing purpose. And stuff, you know, like the cell has to maintain its structure, cell has to maintain its identity, for that it has to cooperate with other cells, with the environment, so many, a wealth of information is coming out. It's very, very jutting, complex. It is not an isolated existence like a machine. A machine is what? Just combine some things and it is a machine. But the cell is completely connected to the environment and to itself, it's coming from itself. And then we also in the environment also. So it is multidirectional and this concept cannot be a just machine. Excellent. तो ये एक साइंटिस्ट है उसका कोट है बाबर मैकलिन का. तो मैं आपका कोट नहीं पढ़ रहा हूँ आप लोग थोड़ा बोल लगेगा लेकिन कहने का मतलब इतना है एक्चुअली फ्रांसिस क्रिक ने बोला था और बहुत सारा साइंटिस्ट में बहुत क्या बोलते हैं इसको एडमेंट था ऐसे ही है बस. वो लोग क्या करेगा लॉबी करके पूरा कंडीशन नहीं देगा जिसको कुछ जो वो उनके साथ सुन रहा है उसी को चलाने देगा वो. लेकिन ये बाबर मैकलिन कब थी ये कॉमन यूनिवर्सिटी से काम करती थी एंड शी वॉज वेरी इंटेलिजेंट
she worked with plants, with bacteria, you know, everything she worked with. She observed things like that. Okay, don't talk, okay, you are only few people. Please don't speak. Don't speak, I request you. Don't speak. I will be leaving in few minutes. But I want to give some message of my Gurudev to you, so that you can think something and do some good to yourself and to your friends and to this world. Without understanding life, how can you do good to yourself? Who, what are you? You are living being or some chemicals? You are living beings. So is it not essential that we should know who we really are? Isn't it? And when some people say, you are only chemical reactions, but if they cannot answer your main questions, should you not question them? Huh? Science means to make progress. What's truth? Isn't it? So we are asking a simple question. What is the explanation of life? How are you thinking? How are you feeling? You take a thermometer and put it in a hot bath. What happens to the mercury level there? Mercury level rises. Registers the change. Now compare that with a living being, a sentient being. You put your hand there, or you take a cell, a live cell, and put it in a hot bath. What happens to the cell? Cell will die. You said the cell died, but mercury metal will change in the length. Why there is death in the cell and only change of mercury in the, you know, thermometer? Why the difference? Why reduce? Why do living beings die? Understand? Why do living beings die? Those who are alive, they die. And those who are already dead, there is no sense further death for them. It is a change of physical parameters, chemical parameters. But living beings undergo birth, death, old age and disease. How do you understand them from your, you know, how to understand them in science? This is the question. Isn't it important? Please listen for 10 minutes. Next. So, she said, basically her quote means, it is not that the entire information of the cell is in the genes, but the cell also can restructure the genes, redesign the genes. In other words, the cell is intelligent. That's what she said. The cell is cognitive. Cells know it has consciousness. It is no longer just some chemical reaction or a blind process. And she gave many examples. G-base, examples of eukaryotes, prokaryotes. I'm not doing too much. But if you like, you can communicate with us, or you can study the work of McClintock, Shapiro, or many other scientists. But the main point is this: we cannot reduce the life to just DNA. Okay? Next slide. Next slide. So here, so there are two types of logics: analytical logic and machine logic. What is analytical logic? The whole, the complete is sum of parts. So if you take a cycle, cycle is made up of what? The pedals, the tubes, spokes, tires. All parts. Equal to complete. And they are combined by some external force, nuts and bolts. Okay? And how they function? How the cycle functions? When you put some external force, pedaling, then the whole cycle gets made. Isn't it? And from where the spokes came? From where the pedal came? From nature. Iron, plastic, all this came from nature. But now compare that with life, the cell. If you break down the cell into parts, then you may say they are made up of DNA, RNA, lipids, protein, these, that, so many things. But can you combine them and get back the cell? When life is gone, can you combine them and get back the cell? Is there any experiment in the world that has done so? Has any experiment been done in the world? Yes or no? No. Are you sure?
no experiment happened done. Where you can combine, we went to one college recently, just in MS University, biochemistry. There was one professor. Anyway, he was not agreeing with everything, but he also accepted that we don't understand the cell. We don't understand the cell. Then when you don't understand the cell, then when you do some experiments like DNA cloning and other things, then how that is going to have an overall effect, we can't predict. Because can you have a formula by which you can explain the functioning of the cell? Different formula will explain the cell function like this. There is no formula. So you are changing something in the cell. How it will react? How it will function in the nature? What can you say? So what they do for that? They do some experiments. They take some cultures, develop those cultures, and see what is the frequency analysis. Means if they give 100 cultures, 1000 cultures, 10,000 cultures, out of them, how many are good, how many are bad. So that particular change, DNA is one engineering market, which had some supposedly good result, like tasty food, or let's say a large size, you know, brinjal, a large size vegetable you get from that type of engineering, then they think it is very good. Because now everybody will get food. You know, that one scientist told us, this cauliflower, no? Cauliflower. In cauliflower, in market food is available. If you go to market, sometimes a cauliflower has been larva. You will think it is bad. And the one that is good, it is beautiful, you will take it. But how you do, you know, one that is in some places, they got it, they put a little pinch of pesticide. And in every flower they push one more and more pesticide. And because of that, flower doesn't develop. Okay? But the organic food means that no pressure has been done, it will have some value. So which is more healthy? Isn't it? So we don't go deep into things. We are very external. So how much cloning is having an effect? Not only that, whether good or bad is another question. But how much DNA explains life is still being questioned. So no longer scientists are of the view that DNA explains everything about the life. Especially after the ENCODE project. ENCODE is one big project that was done by the Western scientists. Many Indians also involved in that. So the results of the ENCODE project, this genome sequencing, say that DNA is not the secret of life. Something more is something to do with life. Next. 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 Okay, previous one. I will discuss this was my last slide, and after that I will tell few things and we'll continue. So, you know, as we understood, this science means we have to find what is the cause. When some effect is there, what is the cause of that also to find it, isn't it? So, if you remove the living life, if you remove life, then in nature what is available? Dead rocks, periodic elements, dead forces like electrical forces, unwelded forces as explained just recently. Or at least you take them as, actually they are, I mean, at least the way they have been, this chemistry they are unwelded. But we do not really know if it's dead what they are actually. But in general, they say they are unread. So then, in that there are four principles of causality given by Aristotle. But because modern science does not accept consciousness, it only takes two principles of causality, material cause and efficient cause. Material cause means raw materials of nature. Like, to make something, what you deal with, the raw materials. Okay? And the next is efficient cause. Efficient cause means law of motion, law of gravity. Electrical law, Fleming's law, Charles law, Royce, all these laws come under efficient cause. That categorizes law of motion, movement. Now, combining these two causality principles, can you explain all of reality? So, as you explain them. So, suppose there is a wall. You can tell
if from these two principles, what are the raw materials of the wall? Bricks, cements, mortars, all the raw materials. Then if you combine them with what? Laws of gravity, heavy bricks on bottom, lighter bricks on top, and if you combine them, you get a wall. Then does that explain all of the wall? Does it explain all questions about the wall? These two principles, raw materials and laws of motion, to you. What questions are not asked by these two principles? Someone will ask you, why was the wall made? Can you answer it? Because some raw materials were there and some laws of design were there. Can you answer that sentence? I think you didn't understand. Suppose somebody asks, why was the Great Wall of China made? Then can it be answered that there were some bricks and there were some laws of forces? Can it be answered from that? If I ask why the Great Wall of China was made, what is the answer? From the Mongols, to protect the country from the foreign invasion. So how that is answered? From law of physics and chemistry. To answer that, we have to know for what purpose the wall was made. And that purpose was with whom? With the king or with the engineer who made the wall. Isn't it? So therefore, to know the purpose, we have to talk about consciousness. Chetana. Now, plants have consciousness or not? They also sleep, they also play. So many experiments are there, we can discuss it like animals are not conscious. At the level of molecules, we are finding they are conscious. The molecular activities are under conscious direction. They cannot happen randomly. So consciousness cannot, or as they say, consciousness is, the symptoms of consciousness are everywhere in the living system. Understand? There is not even a single portion of the life, you know, living world where you cannot say there is no consciousness. Wherever there is life, there must be consciousness. And wherever there is consciousness, there must be life. The very symptom of life is there is consciousness. So therefore, consciousness means ultimately there is personality, there is individuality, there is, I mean, when you develop it more broadly, consciousness develops further as thinking, feeling, willing. This one developing as, you know, we could talk about different life forms. So therefore, where in our science, where in our molecular paradigm, where in our DNA technology, we address the questions about thinking, feeling, and willing, and consciousness, we have completely missed out. So therefore, DNA is not just a molecule. It is a meaningful existence in the living organism. So from where the meaning is coming? The meaning is coming from another principle. What is the principle? Life. From where the information is coming in the DNA molecules that they are no such well structured, we cannot find any information in this. That must be coming from life principle. As long as any symptoms are there, we will see the effects of that in terms of the information content. So therefore, the conclusion is this, the 21st century biology is proving the assumptions of the previous century, Darwinian assumptions, and assumptions of biochemistry are not correct. And this confirming the ideas of older philosophers like Aristotle, like Immanuel Kant. So therefore, since it has been confirmed there, and since there was a conference assembly in, I think, UK Cambridge, so there are scientists told, we have to say all living organisms, not only human beings, but all living organisms, they are conscious. Elephants, मोर जब एक हाथी का कोई मर्डर है, दूसरा हाथी को क्यों करे? ऐसे कैसे होता है कि दुखी हो गया वो? Monkeys, when some monkeys dies, other monkeys are become sad, they come around and they mourn. Why? Then, in those countries, Western countries, there are many reindeers. Sometimes they walk in on jeep, and suddenly the flashlight is, you know, flashing zoom, and in the road, one deer is coming and it is feeling afraid.
let me know, they also have fear. Why should anyone think about it? So we are seeing such symptoms. So they say, we have to say consciousness everywhere, at every level of, eukaryotes, single cells, biological cooperation, competition, plants, shoots, different plant shoots, they compete for sunlight. Then the individuality of plant shoots, so in every molecule is individual. But where is individuality in, in machines? So addition of this individuality in living organisms. So we have to deal with the vast unknown realm in science about which we can make some scientific deductions. And the inference tells that life in super is much more than one. So that is confirming our Vedic Vedantic paradigm. That is, consciousness, if you have to address about the Vedanta, consciousness is a symptom of consciousness is there means there is life. And life is there, that means there will be consciousness. Ultimately, that means there is Atma. It is expressed as Atma in Bhagavad Gita and Vedanta. So therefore, scientists must become a little humble. They should not become proud and think that all that is there in life are atoms and molecules and forces. Beyond atoms and molecules and forces, there is thought, thinking, feeling, meaning, about which we have no idea. So, the Upanishads, they direct the sincere student to sit in the near the master and listen humbly. It must allow the reality to reveal it to him. If he imposes his own thoughts, a limited idea of the truth, entire truth, then it becomes an imposition. And that will not allow the truth to be revealed in the heart of the sincere seeker. So, humility is the main symptom of the sincere seeker. Even Einstein said that, he said that when he talked about the vastness of the reality, it made him humble. It made him humble. Einstein said like this. Many big scientists who discovered something of reality, like they felt a little humble. They felt as if it was a grace, some gift to them. You know how discoveries occur to scientists. It's very humbling experience for them. Like this Henri Poincaré, mathematician, French mathematician. So he was working very hard for many, many days. And he could not solve some problem in certain area of geometry. Then one day what happened? He left his work. He was very sincere, fully focused, but still he did not get an idea. He left the work, went for a walk, and went to the bus stop. And the bus came, and he put one foot there, and he said, all that real, what was I was not able to understand, the entire understanding came to me at that moment, in its fullness. Not that some this small idea came, no, the full idea came. He just wrote it down, and with that he worked out the whole thing. That means he got an inspiration in that moment, and he got the details from that inspiration. The full idea came, and it was a very humbling experience for him. He said, he made me very humble. Many of the scientific experiments are like that. So, I think this is our message. We must understand that biology is spiritual. Biology is not just DNA, RNA, or molecules. And in 21st century biology, it will be the search to discover how the molecule functions are going on there. And so I think universal three will confirm the spiritual conceptions of the religion, in Vedanta, and I think in the 21st century. And all of you should take interest, should prepare for now, ask questions. Human life means to ask questions about oneself, not only about different things in the nature, about sun, moon, stars. No, not only about that. You have to ask questions about who am I, and what is supreme. And in a relationship, and you have to begin some proper inquiry when you meet a proper person. In that association, you must inquire and you must make some progress. Then your life is success. Only then you can be called as a
human being. As big stone, human being is the rational animal. Yes, we are animals, but we are additional thing. What is that? We have rationality, thinking. By proper thought, we must, it is a negative process. We must allow the truth to reveal within the heart. And we must take science also, because science helps in the realization of the truth. Thank you. Would you like to ask something? One question is very easy. Try to answer. This is our second time in this college, and we have a good experience. We have few books. We have subject Evolution of Consciousness. It's not very expensive, just 30 rupees. It was 60 rupees earlier, but our teacher, the book was very marginal, very reasonable. The minimum students cannot spend 600 rupees. So even 30 rupees, and some of you can buy, and it will help you to read the Romaras, remember our Guru Maharaj, and take some interest in these very high questions of life. Another question? What is the purpose of biology? The purpose of biology is to study life. To study living things. Life in all its forms. Especially because we are also living beings. We must know what is life. That's why we have to come to biology anyway. If I don't know what is the purpose of a laptop, a monkey is given a laptop, what it will do? Huh? It will just jump in the monkey. What it will do, is it? Can it make a program? It cannot make any useful purpose out of the laptop. So we have human life, human body, which is endowed with some capacities. So what is the best use of that? Then you should be done with that. Then one side, from scientific approach. The other is the approach of the Upanishads, Vedanta, in India, other countries also, different traditions, not only from our Hindu religion, from Islam, Christianity, from other sects also. So, what is their idea? So, they are also in life. This common point is life, for both biology as well as religion. So, there they meet. If we can study biology properly, then we can meet religion at that point, and we can have a proper dialogue. My Guru Maharaj told, before leaving this world, he told this, how to extract and distill from the advanced science and technology in the age of science within the background of a multi-religious phenomenon. Then when we can do that, then there will be a wonderful dialogue, and there will be happiness, peace. Love and affection will come. Because after all, human life must be fulfilled. Life must have some satisfactory end. What is the satisfaction of life? It must be such. However hard may be task, however difficult it may appear in the beginning, but we must take some steps, some reasonable steps from there. So if we have spent all life in a wrong direction, wrong paradigm, if we are molecules, like this little girl had sent out the throat. In that search for life, I ended up with atoms and molecules which have after all no life. Everything in lotus is composed of only atoms and molecules. Then how do you talk about the beauty of the lotus? Understand? And where is beauty? And everybody finds lotus beauty. Not only that I find it beautiful, you find also beautiful. Others will find it's a good aroma. So it is a some universal concept also. It is not some, you know, mind subjective feeling. So how this very, you know, conscious things are, you know, working? Therefore, the mind is exceptionally exists in this world. Yes, of course. Good question. Some people are, one exception is that if you see the animal kingdom, then human beings are actually exceptional. Why? Because they are making so many scientific discoveries. They are making rockets, aeroplanes. Animals don't do that. So in that way, animals compare, human beings are actually exceptional.
But if you see among human beings also, in this class, there are 100 students, there is only one topic. But sometimes the topic will ask simple questions. Another person will answer them. So there is individual differences. So therefore, this is known as individuality. So life exhibits individuality. Every living form exhibits individuality. Individuality is the very essence of life. So therefore, what we say is the consciousness. Consciousness is not just a single consciousness. You know that only is one thing, everything is one consciousness, not like that. There are multiple consciousness, many consciousness. But there is also a binding or supreme consciousness. Exactly how it is happening is not understood in modern students. So for that, we have to take up a very serious students of Vedanta. Then we can understand why these exceptions exist, why these wonderful characteristics exist, which cannot be explained by mere chemical phenomena, but must be taken, the study must include a very sincere and deep study of the phenomena of consciousness. From that, we can answer this question. But our main point is, we have to study what is life. And for last 23 years, they have taken a molecular approach. But still, they have not explained life at all. They began with randomness, mutations, they began with proper natural selection. But all of these are being questioned in the light of new biology, universal biology. So therefore, since we are all living, we must make a very deep inquiry about what life is and how it affects us and what is its deeper purpose. As our Guru Maharaj says, Srila Bhakti Rakshita Maharaj, dive deep into the world. We want to make that an effort that this is India, this is not some, you know, America, it's foreign country. This land has a big tradition and that has been confirmed by the study of advanced biology, advanced physics, advanced science. So we must take some renewed interest. We must not become blind. Followers of individualism. We must inquire deeper perspective of life. For that we have come. And if it means that there is God, there is soul, then what do you have? Like in one scientist, like Guru Maharaj, they organized a conference in Rome in 2004. It was the origin of life conference. And like the scientist from Canada told, science in the last 20th century made advancement by taking up relatively simpler problems. But we avoided the more difficult questions. But we have these words, God, soul, consciousness, cognition, in dictionary. And they have meaning for us as human beings. And we must find ways how to study them in our day-to-day life. And you put the question in simple. And that, you know, summarizes our conversation. What is the life? Yes, they don't know. Like they say, we don't understand the same. They say, we don't understand the same. And Robert Birchow, he was a biologist. He told, the only thing we can say is that cellular, somnus, cellular, acellular. A cell comes from a pre-existing cell. A cell comes from pre-existing cell. That means life, cell is a life, isn't it? That means one life comes from a previous cell. Life comes from a pre-existing life. Problem is that because we did not know how such a life. Because it's like a forest, it's like a cell. So much things are going on. So they knew something about the DNA manipulation. They thought all structures consuming DNA molecule. So Shabirota tells, it is like searching for the keys under the lamp. What it means is that there was a man who was in a forest and he lost his key somewhere. And he didn't know where is the key. Then searching he found, oh, there is some lamppost somewhere. And some light was there, little light was falling from the lamppost in a small portion. And he thought, oh, some light is there, I must find my key there.
is it going there and searching for P only there. Is it possible to find a P like that? Because the forest is very vast. So the cell is a very, very vast existence. And the DNA is just a small molecule. How much information is there in the DNA about one life? Many, many questions. They are happy only by some cloning or by some DNA matching or some sequence matching. But they don't ask many questions. How life comes, how life will happen. So the only concern is that one complete whole comes from another complete whole. Understand? One complete comes from another complete. Egg comes from? Egg comes from where? Chicken. And chicken comes from? Egg. So is the egg a simple thing? Egg is a complete existence. And Aristotle said, living seeds, living forms, when they grow up, they produce plants, animals, and their functions. So, the potential for life must be existing from the very beginning in the seed. Isn't it? So therefore, life must be existing from the very beginning. It's not that life is a product or a construct of matter. Life cannot be constructed, and life cannot be destroyed. But life is pre-existing in all our evidence, only substantiates that. And here comes one more point. If you take the seed and then break it down into pieces, then can you combine it back and produce the tree again? No. When the cell comes in that form, from the previous tree, only in that form it can. So therefore, it is a very, very complete and complex existence. It is not a simple atom from one piece that is going over. So we have not understood life by reducing it to just atoms and molecules. Rather, we have to see life as a complete, coming as the original complete. So that the conception is, the conception is known as holism, or holistic, or purna, akhandata. It is not just, you cannot, means, what is that? Consciousness is not a result of the part of the past. You cannot break it down into pieces and produce consciousness from that. As long as life is there, as long as life is participating in nature, there are symptoms of it. When life principle is not participating in nature, you cannot have any existence of life. That means life is the foundation. It is not produced from matter. The other point is from where matter is coming. And for that, I think we have a presentation. From there, we have to argue that even matter comes from life. Every living form produces chemicals, like lemon juice. So, lemon is coming from lemon tree, producing so many acids. But we don't find chemicals combined together and form life. But every living tree is producing so much biomass that it is not wrong to say that even matter comes from life. And I think this is what is not studied by modern. This was neglected part of modern medicine. For several years, I was going back to medical surgery. You can see some books. Thank you so much.